Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bolo bolo bolo, everybody chant and dance. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Bolo Bolo. One more time, a little louder, everyone together. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. One more time, a little louder, with your heart. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Everybody, please chant. Please keep your phones in your pocket and chant. Thank you.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Blah, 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 blah. Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama. Together, a little louder, please. Hare Krishna. Krishna. Krishna Krishna. Time a little louder with your heart. Hare Krishna.
One more time, a little louder, please, everyone. Hare Krishna. Hare Krishna, and welcome everyone for our fourth session of Discover Yourself seminar. So, aap sab logon ka bahut swagat hai is seminar ke andar.
और आज के हमारे जो स्पीकर हैं सद्गुरु में नारायण प्रभु एंड हिज वाइफ नंदिनी रूपा माता जी. सो आई विल गिव यू अ स्मॉल इंट्रोडक्शन अबाउट बोथ ऑफ देम. दे आर बोथ वेरी सिंसियर कपल एंड बोथ हैव बीन प्रैक्टिसिंग कृष्णा कॉन्शियसनेस फॉर ऑलमोस्ट 15 ईयर्स नाउ. और प्रभु जी ही डिड इज बी फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान. Then he did his MBA from one of the top institutes of India, IIFT. And after working with companies like Uninor and TCS and Wipro for last 7 years, he's been working with Carrier as a senior IT manager. And Mataji also is no less. She has done her MBA from Symbiosis. And she worked with the NIT as a senior HR manager. And a few years back, she left the job to focus on their kid, Gauranga. He's a wonderful kid and 7 years old. He's studying in class 2. And both of them, as you can see, they come from a corporate background. They are MBAs from the top institutes of India and very well balanced and in their spiritual life, in their services in the temple, in their family and in the work. So we are very fortunate to have such intelligent, I would say, and young couples in our institute. And today we will hear from them from our fourth session. Hare Krishna, Sadguru Narayan Prabhu, over to you. Hare Krishna Prabhuji, for your kind introduction. Thank you so much. So as I came to know, we have already covered 3 sessions. And yesterday we discussed about why there are so many religions while there is one God, and the devotees are very enthusiastically participating in all the sessions. They are attempting the quiz also. So thank you so much to all the participants who are so nicely are inquisitive about hearing the message of the Lord, trying to understand Bhagavad Gita about the Lordship. So today it's a great fortune that we have been given this opportunity to serve all of you. And we pray to Guru and Gauranga that whatever we speak make some change in your heart and you get closer to Krishna by whatever efforts we'll try to make. So today's topic is Who Am I? And we'll start with little prayers and then we will get to the session. Namo Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषा शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 राम. So today's session is very interesting, although all the sessions are interesting, but this session specifically relates to us. So, and this is the simplest question, you know, we get to face in our day-to-day life. We go for any interview and people ask about us, and we meet new people and people ask about us. So we all know who we are. We are identified by our name. We are identified by the country we belong to, the religion we have, and our gender. So like this, we have so many identities. For our children, we are their parents, their mommy, their papa. For our subordinates, we are their bosses. For our bosses, we are their subordinates. And like this, we are colleagues to so many people. We are friends to so many people. So we have so many identities. So we'll just try to understand who we actually are through this session. And all this discussion will be based on the teachings of
founder Acharya of ISKCON, His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. So we pray to Srila Prabhupada that we are able to represent the teachings as it is and in a very right mood. Hare Krishna, I hope I am audible. So we will start with a very special question, very simple, though it's a very simple question. Who am I? The voice is very less. Okay. You have to speak a little closer to mic. Is it better now? It's still less. No, we can't hear you at all. Hare Krishna. Hare Krishna. Is it better now? Little bit, Mataji. Okay. Yep. Hare Krishna. Hare Krishna. Is it better now, Krishna? Yes, a little bit. Okay. Yes, now we can hear. Okay. Okay, so I will just start the screen. Okay, so as I was speaking, so it's a very simple question, like, who am I? It seems to be a very simple question, but when we go to the depth of the question, like who we are, if somebody asks you, we are born him, no? So there will be different identities, as Prabhuji was talking about, that I am a mother, right? I am Indian, or I am a woman. So many identities are attached to us. But when we are trying to go to the depth of the question, so who am I is a very important question, and the importance of the question is that when we ask this question, so this, it is the basis of part of human life, right? When we are able to ask this question with who am I, we are in the stage wherein we are going to actually make out that what is the purpose of human life. So when we go forward, so I will try to, I will also ask you, like you can answer the chat box, like if somebody asks you that who are you, so what kind of identities do you get in your mind? So if you can chat, if you can just type in. We can't hear you at all. I'm sorry. There's no voice. Hare Krishna, are we little audible now? Yes. Okay, I don't know why her voice is not coming. Yeah. So I just try to because we have to go here today. The mic could have happened. Hare Krishna, I'm audible now. Somehow Madhuri's voice is not coming through. Hare Krishna? Yes. Yes. Is it working better now? Yes, we can hear you loud and clear. I don't know. Really. Yeah. So probably I'll try to present it and then later on she can take it over. Yeah, so basically what Nandini was talking that we have so many identities attached to us. So the very first question when somebody asks us, who are you? So aapke man mein kya iska answer aata hai? Sabse pehle aap kisi ko kya jawab dete hain? Please chat box mein type karein. Suppose if I ask you, who are you? So what will be your answer to that? The very first answer which comes to your mind. How will you define yourself? Okay, our name, yes. Okay, you will tell your name, little a body made up of chemicals, that's little philosophical, yes.
Yeah, but generally, yeah, we tell our name, we tell, you know, occupation, who is our father, we tell about professions, you know, what we do, so that we are identified. Suppose we are in some other country, so then if somebody asks you, who are you? So we generally tell, okay, I'm from India and my name is this. So like this, you know, we identify ourselves with so many things. Yeah, we guess very nice. Mr. Praveen is mentioning that we tell our religion also, that, okay, I'm a Hindu or I'm a Muslim or I'm a Christian. So the point is that, you know, all these identities which we generally tell people, basically, if we think little bit about it, so all these are related to our body. So the name is my name, but that belongs to my body, and that is also changeable. Suppose tomorrow I don't like my name, I go through some legal procedures and I can get my name changed. I can give some advertisement in the newspaper, some legal formalities, and that is done. And then likewise, whatever religion we have, that is also people very easily can change. And nationality also, people are very fond of changing the nationality, getting the green card. And profession is something which, you know, is ever changeable. We do something 5 years back, now we don't do that job. We do something else now. So all these identities which we generally carry, if we see, these are all very, very temporary. अब बहुत आसानी से ये जो भी आइडेंटिटीज हैं वो बदल जाती हैं. जिन चीज़ों से हम अपने आप को परिचित करवाते हैं, दूसरों से अपना संबंध स्थापित करते हैं, वो इतना आसानी से बदली जा सकती हैं और वो इतनी ज़्यादा टेम्परेरी हैं कि हम अपने आप को उस तरह से डिफाइन नहीं कर सकते हमेशा के लिए. एक थोड़े समय के लिए हम अपने आप को उन आइडेंटिटीज से रिलेट करके डिफाइन कर सकते हैं, अपने आप को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, पर अगर एक्चुअल में देखा जाए तो वो हमारी रियल आइडेंटिटी नहीं है. तो फिर अगर हम थोड़ा इस पे विचार करें, इस पे थोड़ा सोचें कि हमारी रियल आइडेंटिटी है क्या, हम कौन हैं, तो एक छोटा सा एक्सरसाइज करते हैं. अब सबसे एक छोटी रिक्वेस्ट है, सब लोग अगर अपने कैमराज ऑन कर ले और हमारे साथ थोड़ा सा पार्टिसिपेट करें, तो एक छोटी सी एक्सरसाइज करेंगे. अगर आप सब लोग प्लीज अपने कैमराज ऑन कर लें, छोटा सा रिक्वेस्ट है. We'll just do a small exercise with all of you and then we will try to understand who we are. Only six people, seven people with their cameras. Yeah, rest everybody is sleeping. Come on. Yes. Yeah. We want to see you. Yeah. So we'll do a little exercise. Anybody else who would like to participate, please, please keep on switching your cameras on. It shows our level of enthusiasm also that we are participative in the seminar. Yes. Yeah. So we'll just, you know, we'll just use our right hand and the index finger of the right hand. So just show me your hand, right hand, index finger. So, I'll tell you some steps to do and kindly try to follow that. So, just touch your nose and say, this is my nose. This is my nose. This is my forehead. This is my forehead. This is my shoulder. These are my hairs. Who am I? Who am I? Try to touch myself. This is me. Who am I? So if I ask you that who am I, so which is the thing which you will touch? Because rest everything we are identifying as mine, like my head, my nose, my hairs, my everything. But who we actually are? And can we, you know, touch ourselves or say that this part is the thing which I define as myself? Bata sakte hain koi? So I'm a body, yes.
Manjita. Okay. Anybody else? तो वी जस्ट इस एक्सरसाइज से हमने देखने की कोशिश की कि हम जो भी अपने शरीर के लिम्स को टच कर रहे थे तो हमें रियलाइज हुआ था कि हम अपने किन्हीं अंगों को टच कर रहे हैं लेकिन वो हम नहीं है. जब मैंने बोला कि टच योर सेल्फ देन वी हैड नो क्लू कि अब हम किसे छुएं. तो कुछ अच्छे आंसर्स आ रहे हैं जिनमें थोड़ा समझा है. वो कह रहे हैं कि आई एम अ सोल. इसी चीज को आगे समझने की कोशिश करते हैं भगवद गीता से. So basically, if you have already replied that I am a soul, so yeah, that is true, that we are a soul, which is our real eternal personality, and the soul is residing in this temporary body. This temporary body से अभी हमने अपना सपने, अपनी identity बताई कि हम कौन हैं, हमारा नाम क्या है, हमारी इंडिविजुअलिटी को हम कैसे डिफाइन करते हैं, हमारा नेशनैलिटी क्या है. लेकिन वो सब जो है वो इस टेम्परेरी बॉडी के साथ है. लेकिन हम जो है वो एक सोल हैं जो कि इस बॉडी में रिसाइड कर रहे हैं. लेकिन अब उसको कैसे इस चीज को माने, कैसे इस चीज को समझें, तो वो अब हम आगे की स्लाइड्स में समझने का प्रयास करेंगे. देयर आर 5 वेज थ्रू विच वी कैन अंडरस्टैंड दैट वी आर नॉट दिस बॉडी जो हम अपने आप को समझते हैं और हम क्या है, हम एक आत्मा है. तो जो 5 तरीके हैं इसको समझने के, उसमें सबसे पहला तरीका है कि जब भी कोई व्यक्ति मर जाता है तो हम कहते हैं वो ही हैज पास्ड अवे. मुझे आज भी याद है, आज से लगभग 25 साल पहले बहुत पहली बार मैंने अपने परिवार में कोई डेथ देखी थी. मेरे ग्रैंडफादर के छोटे ब्रदर थे, उन्होंने शरीर छोड़ दिया और सुबह सुबह हमारे घर पे फोन आया. तो मेरे ग्रैंडफादर एकदम से घबराए हुए, उन्होंने फोन अटेंड किया और फिर उन्होंने बस एक चीज, दो वर्ड्स बोले, अपने भाई का नाम लिया और बोले गया. तो मैं उस समय छोटा था, आई वॉज जस्ट 13-14 ईयर्स ओल्ड, और मैं समझ नहीं पाया इस चीज को. मैंने कहा कि हाँ, उन्होंने छोटे दादाजी का नाम लिया और फिर बोले कि गया. और बाकी फैमिली के सब लोग इस बात को समझ गए. जैसे उन्होंने बोला और उनकी बॉडी लैंग्वेज को देखा तो वो समझ गए कि नहीं, ही हैज लेफ्ट हिज बॉडी, उनकी डेथ हो गई है. लेकिन मैं, क्योंकि उस समय इस चीज को नहीं समझता था, तो मैंने पूछा कि कहाँ चले गए वो. तो फिर उन्होंने बोला कि उनकी डेथ हो गई, मेरे परिवार के लोगों ने मुझे बताया. तो मैंने बोला कि लेकिन उन्होंने ऐसे क्यों बोला कि वो गए. तो उन्होंने कहा कि गए मतलब कि उन्होंने, उनके शरीर से आत्मा निकल गई. तो ये चीज मुझे समझने में बहुत समय लगा, क्योंकि वो व्यक्ति जिन्हें मैं अपने छोटे ग्रैंडफादर के रूप में देखता था, उनकी बॉडी को जब लाया गया घर में और फिर उसके बाद सारी जो भी क्रियाएं हुई, तो मैं देख रहा था कि ये वही व्यक्ति हैं, वही शरीर है, वही सब कुछ है. लेकिन अब उनके साथ जो भी ट्रीटमेंट हो रहा था, जो भी जिस तरह से भी बिहेव किया जा रहा था, वो बहुत ही डिफरेंट था. अब उन्हें उनके नाम से नहीं पुकारा जा रहा था, इस तरह से कहा जा रहा था कि उनकी बॉडी को जल्दी से नहलाइए, बॉडी को ले जाना है, बॉडी के आसपास आइस रख दीजिए, और इस तरह की बातें हो रही थी. अब वही व्यक्ति जिनसे हम इतने सालों से इतना घनिष्ठ संबंध लिए हुए थे, जिनसे हम इतना प्रेम करते थे, इतना हमारा रेसिप्रोकेशन था, आज वही व्यक्ति जो है, ही वॉज जस्ट लाइंग एंड ही कुड नॉट टॉक टू अस एंड वी कुड नॉट टॉक टू हिम. वो हमसे कोई रेसिप्रोकेशन नहीं कर पा रहे हैं. तो उस समय पे जब थोड़ा उस पर विचार किया, थोड़ा और परिवार के लोगों से बात की, तो समझ में आया कि नहीं, शरीर में कोई एक ऐसी चीज है जो कि जब निकल जाती है तो हम बोलते हैं कि वो गुजर गया या वो चला गया. तो वो जो दो शब्द थे कि जो मेरे छोटे दादाजी का नाम लिया और बोल दिया गया, तो उसी से ही सब लोग समझ गए थे. लोगों में इतनी ज्यादा इंडिया में इस चीज की समझ है कि नहीं, शरीर है, उसके अंदर आत्मा है, और जब वो आत्मा निकल जाती है तो वो आदमी जो है वो चला गया. तो इस तरह से हम, बहुत ही सिंपल तरीका है, सिंपलेस्ट वे टू अंडरस्टैंड दैट देयर इज समथिंग इन द बॉडी व्हिच
when passes away from the body, then we say that that person is no more. The soul which was keeping that person alive has passed away. So this is one of the proof of soul's existence, that if with the same body, with same everything, till the soul is inside the body, that person is alive, that person exists. But when that soul passes, तो फिर उस व्यक्ति को कोई रखना नहीं चाहता, उसको body कहने लग जाते हैं, और उस body को सब लोग जल्दी से जल्दी उसका दाह संस्कार या जो भी अलग अलग धर्मों में जो भी तरीके होते हैं cremation के, वो करके जल्दी से दूर कर देना चाहते हैं उस body को. अब देखते हैं कि अगला तरीका क्या है soul के existence को समझने का. दूसरा जो बहुत आसान तरीका है वो है कॉन्शियसनेस. कॉन्शियसनेस का मतलब है कि हमें अवेयर होना, थिंकिंग फीलिंग विलिंग से समझना कि जो व्यक्ति कॉन्शियस है वही अवेयर हो सकता है आसपास के एनवायरनमेंट के से, आसपास के लोगों के बारे में. ही कैन थिंक, ही कैन फील, एंड ही कैन डू सम विलिंग, एंड दैट ऑल्सो इंटेंशनली. Not that किसी ने एक रोबोट को डिजाइन कर दिया और जिस तरह से डिजाइन किया है, जो उसको एक ऑटोमेट कर दिया है, उसी तरह से फंक्शन करेगा. बट द पर्सन विद हिज ओन अपने विवेक से वो निर्णय लेगा कि अब मुझे नेक्स्ट स्टेप क्या लेना है, मुझे किस तरह, वो सोचता है, वो विचार करता है, वो उसको महसूस करता है और फिर उस पर वो एक्शन लेता है. लेकिन अब इसी चीज को ऐसे समझे कि मानिए कि कोई कलर आइडेंटिफाई करने की कोई मशीन है, जैसे ये पिक्चर में दिखाया हुआ है. सो इट इज सीइंग द सन इन द मॉर्निंग एंड इट कैन यू नो प्रिंट आउट की आई कैन सी रेड लाइट. सो द सेम इफ अ मैन विल सी दैट लाइट, इट विल से या देयर इज अ रेड लाइट कमिंग फ्रॉम द सन. और मशीन से भी वही मैसेज पास हो रहा है, वही इंफॉर्मेशन मिल रही है. पर एक्चुअली में अगर हम देखें तो वो मशीन जो है वो उसको फील नहीं कर सकता है, उस ब्यूटी को महसूस नहीं कर सकता है. वही रेड कलर के फ्लावर्स होंगे, मशीन हो सकता है कलर को बता दे, कलर को आइडेंटिफाई कर दे, लेकिन जो एक ह्यूमंस की फीलिंग्स हैं कि हाँ फ्लावर में कितने अच्छी फ्रेग्रेंस है, कितना इसका ब्यूटीफुल कलर है, कैसे हम उस फ्लावर को यूटिलाइज कर सकते हैं अलग अलग तरीके से, तो वो सब जो है वो एक ह्यूमन बीइंग में ही आ सकता है, या जो व्यक्ति जो कॉन्शियस है जिसमें सोल एग्जिस्ट करती है. तो सोल का जो सबसे मेजर कैरेक्टरिस्टिक है वो है कॉन्शियस होना. जिस भी व्यक्ति में या जिस भी शरीर में, जिस भी लिविंग एंटिटी में सोल है, मतलब वो कॉन्शियस होगा. जैसे ही सोल निकल जाएगी, कॉन्शियसनेस खत्म हो जाएगी. सो कॉन्शियसनेस इज वन ऑफ द मेन सिम्टम ऑफ एग्जिस्टेंस ऑफ सोल इन द बॉडी. ये सोल इंसान में भी हो सकती है, पशु पक्षियों में भी हो सकती है, पेड़ पौधों में भी हो सकती है, और वही जो है उनको जीवित रखती है, वही उनको चेतन रखती है. एक सीधा सा मीनिंग है कॉन्शियसनेस का कि चेतना, चेतन होना मतलब आत्मा का एग्जिस्टेंस होना उस एंटिटी के अंदर. चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं. तीसरी वजह है जिससे हम समझ सकते हैं कि सोल एग्जिस्ट करती है. अब साइंटिस्ट जो है वो बहुत ज्यादा इंक्विजिटिव नेचर के होते हैं, उनका ये रिसर्च करना और चीजों के बारे में और गहराई तक जानना उनका स्वभाव रहता है, और इसीलिए बहुत बहुत अरबों डॉलर रिसर्च पे खर्च होता है. जो चीज हमें अपने शास्त्रों से बहुत आसानी से समझ में आ जाती है, उसके लिए कई अरबों डॉलर्स रुपीज जो है वो रिसर्च पे खर्च किए जाते हैं. बट दे ऑल्सो अल्टीमेटली रीच टू द सेम कंक्लूजन. बहुत सारे साइंटिस्ट ने अलग तरह से रिसर्च किया, जैसे कुछ साइंटिस्ट ने अलग अलग नाम दिए उन रिसर्च को, उनके एक्सपीरियंसेस को. पहला जो सबसे मेजर है वो है नियर डेथ एक्सपीरियंस. नियर डेथ एक्सपीरियंस क्या है कि मानिए कि कोई व्यक्ति डेथ बेड पे है और उसको उस समय पे कुछ ऐसी अवस्था आती है जब वो शरीर से बाहर चला जाता है और देख सकता है कि उसके शरीर के साथ क्या क्या एक्टिविटीज हो रही हैं, उसके शरीर के साथ क्या महसूस किया जा रहा है. और दूसरा है आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस. आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस जो है वो इंडिया में क्योंकि रिसर्च नहीं है इतना, तो इतना नहीं है, पर ये अमेरिका में क्योंकि इतना रिसर्च होता है, तो वहाँ उन्होंने पाया कि 11-14% ऑफ द एवरेज अमेरिकन पॉपुलेशन हु आर मेंटली एंड फिजिकली हेल्दी हैव हैड ओबीई,
out-of-body experience. Out-of-body experience is like, you know, people can feel that they have gone out of their body. They have, you know, seen their body from outside. अभी हम अपने शरीर को कैसे देखते हैं कि हम शरीर के अंदर हैं और हम महसूस करते हैं कि हाँ ये मेरा हाथ है, ये मेरा सिर है, ये मेरी नाक है, इस तरह से अभी जैसे हमने एक्सपीरियंस किया उसको. लेकिन उन्होंने अपने शरीर से बाहर जाके उस चीज को एक्सपीरियंस किया और फिर वो वापस उस शरीर में जो सोल है वो आ गई. इसके कई एग्जाम्पल्स साइंटिस्ट ने अपने बहुत बुक्स लिखी, जैसे कि नियर डेथ एक्सपीरियंस पे डॉक्टर माइकल सेबोम ने, एक कार्डियोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने एक एक्सपीरियंस शेयर किया कि उनके पास एक लेडी को लाया गया जो सडनली उनकी कुछ हेल्थ इश्यूज हुआ. जब उन्हें लाया और उनका सडनली कुछ सर्जरी करना पड़ा, तो अब लेडी को फर्स्ट टाइम उस हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था. वो जब आई थी तो वो अनकॉन्शियस थी, उन्हें कुछ पता नहीं था कि वो किस हॉस्पिटल में लाई जा रही हैं, क्या उनका ट्रीटमेंट होना है. जब उनका ट्रीटमेंट हो गया, उनका बेसिकली सर्जरी हुआ, उसके बाद उन्हें वार्ड में शिफ्ट किया गया. वार्ड में लाने के बाद जब डॉक्टर उनसे मिलने आए तो वो अपने उनसे पूछ रही थी कि आपके यहाँ पे रूफ टॉप पे जो है बहुत सुंदर एक पेड़ दिखाई देता है, ओक ट्री, जब आप वहां पे जाएंगे तो. और साथ ही वहां पे वाटर टैंक के पास में नाइकी के शूज पड़े हुए, और भी इस तरह से एक दो चीजें उन्होंने शेयर की. तो बोले कि बट वो तो लॉक्ड है, आप कोई वहां पे जा नहीं सकता है. देन हाउ डू यू नो? तो बोले कि व्हेन यू वर ऑपरेटिंग अपॉन मी आई वेंट आउटसाइड माय बॉडी एंड आई कुड सी ऑल दीज थिंग्स एट द रूफ टॉप. सो एवरीबॉडी वाज शॉक्ड कि ये जो क्लेम कर रहे हैं इज इट एक्चुअली ट्रू. सो दे बेसिकली गॉट इट चेक्ड, उन्होंने रूफ टॉप पे भेजा किसी को, उन्होंने जाके वहां पे चेक किया तो हाँ वहां पे वाटर टैंक था, उसके पास में नाइकी के शूज थे और एक बहुत सुंदर ट्री जो है वो नजर आ रहा था. सो द डॉक्टर हु हैड बीन यू नो वेरी वेरी काइंड ऑफ रैशनलिस्ट काइंड ऑफ पर्सन की ऐसी चीजें नहीं एग्जिस्ट करती हैं, पर व्हेन ही हर्ड द एक्सपीरियंस ही वाज रियली शॉक्ड. और फिर उन्होंने एक्सपीरियंसेस इस तरह के शेयर किए, साथ ही जो आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस के बहुत सारे एग्जाम्पल्स शेयर होते रहे हैं. उसी तरह से जो इटर्नल सोल के फील्ड में बहुत सारी बुक्स लिखी गई हैं जिसपे, और भी कई बुक्स लिखी जा रही हैं कि नहीं सोल एग्जिस्ट करती है. और साथ ही पास्ट लाइफ मेमोरीज, हम लोग पुनर्जन्म में जनरली लोग विश्वास करते हैं और हर 6 महीने साल भर में कोई ना कोई न्यूज हमें न्यूज़पेपर्स में पढ़ने को मिल जाता है कि पुनर्जन्म का केस आया है, उन्होंने अपने एक्सपीरियंस शेयर किया. तो इस तरह के जब इसको लेकिन साइंटिफिकली स्टडी किया, यूनिवर्सिटी ऑफ वर्जीनिया के प्रोफेसर थे इयान स्टीवेंसन ने, ही इज बेसिकली अ बिग टाइम रिसर्चर इन दिस फील्ड. सो उन्होंने लगभग 2000 ऐसे केसेस इन्वेस्टिगेट किए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो क्लेम करते थे कि रीइंकार्नेशन हुआ, लेकिन उन्होंने बड़े साइंटिफिक तरीके से क्लेम किया, क्योंकि कई लोग हो सकता है सिर्फ फेम पाने के लिए, शॉर्ट टर्म कुछ प्रसिद्धि पाने के लिए इस तरह की चीजें अफवाहें फैला दें. तो उन्होंने बड़े साइंटिफिक तरीके से बहुत सारे जो भी लोग इस तरह से क्लेम कर रहे थे उनको स्टडी किया और उन्होंने पाया कि ऐसे एक नहीं कई हजारों केस हैं जिसमें लोगों को अपने पिछले जन्म के बारे में सब कुछ याद था, वो बड़े अच्छे से उसको बता पा रहे थे. और ऐसी एक स्टोरी सन 2005 में टाइम्स ऑफ इंडिया में पब्लिश हुई थी, जिसमें राजस्थान में अलवर डिस्ट्रिक्ट में एक छोटे से गांव में एक लड़की थी जिसका नाम मनीषा था. तो जब वो 5 साल की हुई तो 4-5 साल की, तो वो क्लेम करने लगी कि मेरा जो परिवार है, मेरे माता पिता जो हैं वो दिल्ली में रहते हैं और मेरा नाम सुमन है, मेरा नाम मनीषा नहीं है. और फिर वो बहुत ज़्यादा अपनी फैमिली को पुश करके और दिल्ली में एड्रेस बता के कि इस एरिया में यहाँ पे जाके ढूंढिए मेरा घर है. तो वहाँ पे जाके वो जब गए और अपने वहाँ पे परिवार से मिली, तो वहाँ पे जाके वो एकदम से जाके अपने जो पिछले जन्म के माता पिता थे उनसे जाके ऐसे मिली जैसे कि वो कभी बिछड़े ही नहीं थे. जबकि वो लड़की जिसका 15 साल की एक लड़की थी जिसका ईयर 2000 में टाइफाइड से डेथ हो गई थी जिसकी,
So she was claiming ki I was Suman in my previous life. Now I am born as Manisha. So everybody was shocked. लेकिन वो जब दोनों परिवारों ने और जाके उसने फिर वो सबको पहचाना, सबके साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर किए, पिछले जन्म में ऐसे ऐसे था, मैं ऐसे ऐसे बीमार हो गई थी और उसके बाद मेरा शरीर छूट गया था, लेकिन उसके बाद मुझे पुनर्जन्म हुआ और मुझे सब कुछ याद है। उसको इतना भी याद था कि पिछले जन्म में जो स्कूल में किस तरह की मेरी यूनिफॉर्म थी, किस तरह की बेल्ट वगैरह मैं पहनती थी, तो ये सब चीजें उन्होंने शेयर की। तो और ये इंडिया का बहुत ही अच्छा केस है जिसमें ये सब एक्सपीरियंस शेयर हुए। और आज वो लड़की अपने पिछले जन्म के माता पिता के पास ही रह रही है और वो उनको पाल रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि हमें जो बेटी हमसे बिछुड़ गई थी आज से 5 साल पहले, तो वापस से हमें मिल गई और हम उसका उसी तरह से टेक केयर कर रहे हैं। वो दोनों परिवार मिलकर उस बेटी को बड़ा कर रहे हैं। और इसमें अगर आप लास्ट पैराग्राफ पढ़ें तो she recognized them and on 1st of this month they brought her to Delhi. Since then they have all been staying together. The two families plan to jointly bring up this miracle child. She does not belong to any one of us. She will get all our love. Both her mothers say unanimously. So such a beautiful, I mean, story that two families get together. जो बच्ची है वो दोनों की कॉमन हो गई है, दोनों उसको उतना ही प्यार करते हैं। इसी तरह से 2005 के आसपास की बात है, मुंबई में इस्कॉन की ओर से ऐसे सेमिनार हो रहा था एक कॉलेज में, तो वहां पे वो शेयर कर रहे थे कि पुनर्जन्म होता है और इस तरह से एक शरीर से दूसरे शरीर में चले जाते हैं। तो पीछे की बेंच पे देयर वाज वन पर्सन सिटिंग एंड ही गॉट अप। उनका नाम था दीप कपाड़िया और उन्होंने शेयर किया कि मैं भी एक ऐसा ही केस हूँ, मुझे भी अपने पिछले जन्म का सब कुछ याद है। तो सब लोग बड़े शौक से रह गए। तो जब अगला सेशन हुआ तो वो अपने सारी एक पूरी फाइल लेके आए, सारे रिसर्च डॉक्यूमेंट्स जो उनके ऊपर रिसर्च हुआ था वो सब लेके आए। और डॉक्टर इयान स्टीवेंसन, जिनका मैंने अभी पिछली स्लाइड में नाम मेंशन किया, तो वो सारा उन्होंने ही रिसर्च किया था मिस्टर दीप कपाड़िया पे। तो जो मिस्टर दीप कपाड़िया थे वो अब उसी कॉलेज में प्रोफेसर थे और उन्होंने बताया कि जब मैं छोटा था, लगभग 2-2.5 साल का था, तो वो एक गुजराती परिवार में उनका जन्म हुआ, लेकिन वो मुंबई में एक छोटे से एरिया में सेटल्ड थी उनकी फैमिली। तो वो जब 2-2.5 साल के ही थे तो वो मारवाड़ी में कुछ शब्द बोलते थे और अपने माता पिता से बार बार जिद करते थे कि मुझे उदयपुर जाना है, मुझे उदयपुर जाना है। उनके माता पिता कभी जिंदगी में उदयपुर नहीं गए थे और उन्हें समझ नहीं आता था कि बच्चा कहाँ से मारवाड़ी के शब्द सीख गया है 2-2.5 साल का। कोई ऐसा आसपास कोई ऐसा माहौल नहीं था, कोई ऐसे परिवार नहीं थे जहाँ पे मारवाड़ी बोली जाती हो, और उन्हें बिल्कुल इस चीज से रिलेट नहीं कर पा रहे थे। लेकिन वो बच्चा कई बार घर से ऐसे ही बाहर निकल जाता, मुझे उदयपुर जाना है, उदयपुर जाना है, ऐसी जिद करते हुए। तो उन्होंने फिर आसपास पता किया डॉक्टर्स का और डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने उनको और तरीके से अंडरस्टैंड करने का कोशिश किया। तो उन्होंने पाया कि हाँ, लगता है कि ये पुनर्जन्म का केस है। तो फिर उन्होंने प्लान किया कि ठीक है, हम लोग जाएंगे उदयपुर, राजस्थान जाएंगे, लेकिन हम लोग राजस्थान का टिकट बुक नहीं करेंगे, हम नाथद्वारा तीर्थ यात्रा के नाम से जाएंगे, बच्चे को हम बताएंगे नहीं कि हम उदयपुर जा रहे हैं। तो जैसे ही वो लोगों ने बस का टिकट बुक किया, वो लोग बस से गए, तो नाथद्वारा जो है वो उदयपुर से लगभग 70 किलोमीटर आगे है। उदयपुर जैसे ही बस स्टैंड पे बस रुकी, वो बच्चा चिल्लाने लग गया, हाँ ये विक्टोरिया सर्किल है, ये इस वहाँ पे जो भी लोकल प्लेसेस थे उनके नाम लेने लगा। और फिर जिद करके उसने सबको बस से नीचे उतरवा लिया कि नहीं, यहीं उतरना है, यहीं पे रुकना है और यहीं पे यहाँ मेरा घर है। तो वो दीप कपाड़िया जो पिछले जन्म में उदयपुर में ही जन्मे थे और वहीं पे, तो वो उनको रास्ता बताते हुए लेके ही जा रहा है वो छोटा बच्चा कि यहाँ से मुड़िए, यहाँ जाइए, इसके बाद यहाँ जाइए। और फिर एक घर पे आके वो रुक गया। उस घर में जाके उसने बताया कि वहां पे एक 35 years old there was a person, बोले कि ये मेरा बेटा है। अब वो 2.5-3 साल का जो बच्चा है वो क्लेम कर रहा है एक 35 साल के यंग पर्सन के लिए कि ही इज माई सन।
बोले मैं पिछले जन्म में मेरा नाम पन्ना लाल अग्रवाल था और मैं यहाँ पे जो सिटी पैलेस है उसमें चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर था और मुझे जो 1976 में दूध में पॉइजन देके मार दिया गया। सो और फिर उन्होंने बहुत सारे ऐसी चीजें शेयर की जो वहां पे जो कई सालों से उस सिटी पैलेस में रह रहे थे उन्हें भी नहीं पता थी। जैसे उन्होंने बताया कि वहां पे एक रूम जो बंद पड़ा है उसमें कैरोसिन से चलने वाले फैन है, जो कि एक बहुत ही यूनिक चीज थी कैरोसिन से चलने वाला फैन मिलना। लेकिन वो वहां पे एज अ वहां के जो पहले राजा रहे उन्होंने फैन कहीं से मंगवाए थे दूसरी कंट्रीज से और वो बाद में उस म्यूजियम में रखे गए थे। लेकिन किसी को पता नहीं था कि ऐसी कोई चीज है, वो किसी कमरे में बंद पड़ी होगी और उन्हें पिछले जन्म से याद था कि ऐसे ऐसे कुछ फैन हैं जो एग्जिस्ट करते हैं इस जगह पे, वहां पे रखे। उन्होंने वो निकलवाए और फिर उसके बाद जो है उन्होंने बताया एक बहुत बड़ा पोर्ट्रेट पिक्चर लगा हुआ था वॉल पे, बोले इसको हटाओ। तो सब लोग बड़े वो हो गए कि नहीं इतना पुराना फोटो है और उसको क्यों हटाएं। बोले इसके पीछे से एक रास्ता जाता है जो खुफिया रास्ता है इस सिटी पैलेस से बाहर जाने का, इस महल से बाहर जाने का। तो इस तरह से बहुत सारी चीजें उन्होंने शेयर की। वो जो उनका बेटा था जो 35 इयर्स का था उसे लग रहा था कि ये ना कुछ प्रॉपर्टी हड़पने के लिए इस तरह का कुछ ये लोग प्लान बना के आए हैं। लेकिन जब उन्होंने देखा कि जो ये बातें शेयर कर रहे हैं वो किसी को भी नहीं पता है, वो एक 2.5 साल के 3 साल के बच्चे को ये सब कैसे पता हो सकता है। तो इस तरह से वो पुनर्जन्म का जो केस है वो अच्छे से एस्टेब्लिश हुआ। उस पर फिर काफी रिसर्च हुआ, बहुत सारे न्यूज चैनल्स पे उस बारे में छापा गया और आज भी जो मिस्टर दीप कपाड़िया है वो मुंबई में एक कॉलेज में पढ़ाते हैं और अपने जो एक्सपीरियंस हैं और साथ ही एक बहुत विशेष बात, क्योंकि पिछले जन्म में उनके साथ इतना वायलेंट तरीके से उनकी डेथ हुई थी, किसी ने उनको पॉइजन देके मारा था, तो वो बहुत सालों तक अपने नई बॉडी में आने के बाद भी उस चीज को सेटल नहीं हो पाए। बहुत समय तक उनको इमोशनल ट्रोमा बना रहा। तो कई बार ये प्रश्न आ सकता है किसी के मन में कि हम लोग बात कर रहे हैं पुनर्जन्म की और कुछ लोगों को याद भी है कि वो पिछले जन्म में क्या थे, तो सब लोगों को क्यों नहीं याद रहता। तो इसका जो साइंटिफिक रीजन है और जो और भी जो शास्त्रों के हिसाब से बताया जाता है कि मुख्यतः 2-3 वजह होती हैं जिस वजह से हमें याद नहीं रहता, जिस वजह से कुछ लोगों को याद रहता है कि या तो वो अपने पुराने जन्म में जो भी चीजें थी उनसे बहुत ज्यादा अटैच थे वो लोग, तो इस वजह से उन्हें जो है पिछले जन्मों का याद है। दूसरा ये हो सकता है कि बहुत ही वायलेंट तरीके से उनकी डेथ हुई हो, या फिर वो बहुत ज्यादा सिंफुल थे अपने पिछली लाइफ में। तो ये 2-3 वजह होती हैं जिसकी वजह से उन्हें पिछले जन्मों की मेमोरीज रह जाती हैं। तो इस तरह के बहुत सारे एग्जांपल्स जो कि प्रूव करते हैं कि सोल जो है वो एग्जिस्ट करती है और एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसमाइग्रेट होती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। सो जो अभी तक हमने डिस्कस किया उससे हमें प्रूफ मिलते हैं कि सोल का एग्जिस्टेंस है एंड लाइफ कंटिन्यूज इवन आफ्टर डेथ। और देखते हैं कि हमारे शास्त्र इसके बारे में क्या कहते हैं। अगर आप सब लोगों के पास भगवद गीता है तो आप लोग भी उसमें खोल के देख सकते हैं, आपको एकदम विश्वास आएगा भगवान ने भी किस तरह से उनको प्रस्तुत किया इस ज्ञान को। जैसे भगवद गीता का जो 2वां अध्याय का 13वां श्लोक है वो बात करता है आत्मा के बारे में कि कैसे आत्मा जो है एक शरीर से दूसरे शरीर में जाता है। तो उसमें कहता है कि देहिनो, भगवान कृष्ण अर्जुन को संदेश दे रहे हैं, उसमें बोल रहे हैं देहिनो इसमें यथा देहे कोमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्ते धीरस तत्ना मुह्यते। तो भगवान अर्जुन को बताते हैं कि जैसे एज द एम्बॉडीड सोल कंटिन्यूअसली पासेस इन दिस बॉडी फ्रॉम बॉयहुड टू यूथ टू ओल्ड एज द सोल सिमिलरली पासेस इनटू अनदर बॉडी एट डेथ। सो जैसे जो सोल है वो एक शरीर में
बॉयहुड से यूथ में जाता है, यूथ से ओल्ड एज में जाता है। उसी तरह से भगवान कह रहे हैं कि एक शरीर से दूसरे शरीर में भी जाता है। अगर हम देखें आज से कुछ साल पहले जब हम छोटे बच्चे थे तो तब जो हमारा शरीर था आज वो एग्जिस्ट नहीं करता। अगर हम अपने बचपन की कोई भी पिक्चर उठा के देखेंगे तो नाउ वी लुक टोटली डिफरेंट फ्रॉम व्हाट वी यूज्ड टू लुक अर्लियर। और साथ ही इवन साइंटिस्ट बोलते हैं कि आफ्टर एवरी 7 years एवरी सिंगल सेल ऑफ आवर बॉडी चेंजेस। तो जो हमारी बॉडी एग्जिस्ट कर रही थी 7 साल पहले अब वो नहीं है। तो अगर माने कि इफ आई एम 35 years old तो अब तक 5 बार मेरा पूरा शरीर बदल चुका है, मैं नया शरीर धारण कर चुका हूँ इसी जीवन काल में। और उसका तो क्या कहा जाए कि वो आत्मा जब एक शरीर खत्म हुआ तो दूसरे शरीर में गया। देखिए पिक्चर जो है बहुत ही ब्यूटीफुली इस चीज को डिस्क्राइब करता है। इसमें आप सबसे नीचे से जो पिक्चर देखना शुरू करेंगे, पहले एक बहुत थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो एक स्केलेटन हेड है, उसके बाद फिर एक बेबी बॉर्न हो रहा है और फिर वो बेबी बड़ा होता जा रहा है, फिर वो यंग हो रहा है, फिर धीरे धीरे बूढ़ा हो रहा है और फिर वो शरीर छूट रहा है और फिर ये इसी तरह से साइकिल चलता जा रहा है। शरीर छूटा फिर नया शरीर, तो इस तरह से बॉडी में जो सोल्स का ट्रांसमाइग्रेशन हो रहा है एक बॉडी से दूसरी बॉडी में। तो भगवद गीता ऑल्सो सेज द सेम थिंग और शास्त्र जो है हमारे इस चीज को बहुत स्पष्ट तरीके से प्रस्तुत करते हैं। तो नॉलेज ऑफ द सोल इस बारे में थोड़ा इधर हरे कृष्णा। रानी प्रभु जी, एम आई ऑडिबल? यस मदर जी। थैंक यू। ओके, सो आई विल कंटिन्यू फ्रॉम हियर। सो व्हेन वी गो फॉरवर्ड, जब हम आगे चलते हैं तो सेम सेकंड चैप्टर, जैसे हम भगवत गीता के सेकंड चैप्टर के बारे में बात कर रहे हैं तो सेकंड चैप्टर में हमारे को सोल के बारे में पूरा कैरेक्टरिस्टिक्स पता चलती है ना। एंटायर सेकंड चैप्टर इज द बेसिस, उसमें हमें बताते हैं कि सोल की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो सोल इज इटर्नल, फुल ऑफ नॉलेज एंड फुल ऑफ ब्लिस। सो व्हेन वी टॉक अबाउट कृष्णा, राइट, इट इज सच इत आनंद। सिमिलरली जो हमारा सोल है इट इज अ फ्रेगमेंट पार्ट ऑफ कृष्णा। सो वी आर ऑल्सो, द सोल इज ऑल्सो इटर्नल, इट इज फुल ऑफ नॉलेज and it is full of bliss, that is anand. Going forward, now we would like to understand where is the soul situated, matlab wo hai kahan hamari body mein. To jo unka reason bataya gaya hai, situation jo hai wo heart area mein hai na, jo hamara hriday kshetra hai, soul wahan par rehti hai. To fir hum log is pe puch sakte hain ki jab aisa hai ki soul jo hai हार्ट में रहती है तो अब द हार्ट ट्रांसप्लांट भी होता है, राइट, देयर इज अ प्रोसेस वेयर इन अ हार्ट कैन बी ट्रांसप्लांटेड। सो विल द सोल मूव फ्रॉम दैट बॉडी टू अनदर बॉडी? नो, ऐसा नहीं होता ना। जैसे अगर हम एक कार की बात करें, एक कार की ड्राइवर सीट है, उसको अगर हम चेंज करा रहे हैं तो ड्राइवर विल बी देयर, खाली कार की सीट चेंज हो रही है, राइट। तो सोल जो है दूसरी बॉडी में नहीं जाता, सो इट इज सिचुएटेड इन द हार्ट एंड इट इज इनकंसीवेबल by our material senses, right? There are means wherein we can conceive the soul, but not by the material senses. And towards the when we will move forward in our presentation, we will also understand how can we understand the presence of soul. And the soul is indestructible. Na soul ko hum uska koi nash nahi kar sakta. ना हम उसको जला सकते हैं, ना उसको हमें पानी में भिगो सकते हैं, उसको पानी में हम डिसॉल्व भी नहीं कर सकते हैं। इट कैन नॉट बी कट, देयर इज नो वे वी कैन डिस्ट्रॉय द सोल एंड इट इज इंडिविजुअल। उसका अपना इंडिविजुअलिटी है। हाँ, अगर हम बात करें कि जैसे हमने मोक्ष ले लिया तो हमारी जो सोल है वो एक बड़ी सोल में जाके मिल जाएगी, नहीं ऐसा नहीं होता। जो एक सोल है उसकी अपनी इंडिविजुअलिटी है, इट मेंटेन्स, और वो वैसे ही रहती है।
और वो कैसे यहाँ रहती है और कैसे स्पिरिचुअल उसका फॉर्म है वो हम आगे देखेंगे. इट हैज अ फॉर्म एंड अ पर्सनालिटी. सो अगेन जैसे हम बात कर रहे थे कि कैसे वो स्पिरिचुअल वर्ल्ड में होती है और कैसे यहाँ पर होती है, तो वी विल स्टडी दैट फर्दर. बट सोल डेफिनेटली हैज अ फॉर्म एंड इट हैज अ पर्सनालिटी अटैच्ड टू इट एंड इट चेंजेस बॉडीज. लाइक हम पहले बात कर रहे थे देनो स्मिन यथा देहे कुमारम योगनम जरा, तो जैसे हमारी इस बॉडी इसी सिमिलर सेम बॉडी में हमारी कैसे सोल जो है मूव हो रही है फ्रॉम अ बॉयहुड टू अ यूथफुल देन ओल्ड एज एंड देन इट चेंजेस द बॉडी ऑल्सो एट द टाइम ऑफ डेथ. सो सोल चेंजेस बॉडीज, इट ऑलवेज रिक्वायर्स अ बॉडी टू स्टे. एंड व्हेन वी टॉक अबाउट द साइज ऑफ द सोल, the size of the soul is if you take the hair, one hair, right, and if you cut it into 10,000 parts mein usko agar hum cut kar dein tip of the hair, so that is the size of the soul. So definitely there is no microscope or something, some instrument like that jisse hum usko dekh sakte hain, but again there is an instrument by which we can conceive but not by material senses. So these are the characteristics of the soul which we have understood by the Bhagavad Gita, right, and that also from the second chapter of Bhagavad Gita. So when we move forward taking this, that this is the characteristics of souls, or similarly same characteristics jo hain Krishna ki bhi hain na, he is eternal, he is full of knowledge, full of bliss, everything is there. So is that am I God? Is it possible that I am also God and sometime I will go back and become God? No, that is not possible. Because God is supremely independent and it is never controlled. Like hum independent nahi hai. We can understand that we are not independent. We are always dependent on some or other situations. And there are some forces which control us, jo hume control karte hain. So hum us stage pe nahi hai ki hum God hai, but we are a fragment, we are a part of God. Can anyone say I am not controlled, I am dependent? No, we cannot say that ki hum I am God, hum wo claim nahi kar sakte. So when we move forward we can say yes we are tiny controllers when we are compared. Jab hum apne aap ko compare karenge to hum theek hai tiny, hum chota hi chote controller ho sakte hain, but we are not the supreme controller. There are various examples, right? Like living entities jo bhi material world mein kar rahi hain, right? There's so many inventions, so many things happening, na? On our part, we are controlling it. But that is the smallest part which we are doing. Na? Europeans developed the vacant land of America into a country with great industries and roads. Na? So this, everything is being done by human. But again, this is very small as compared to what Krishna does or the supreme controller does. Big jet planes cannot run without a pilot. Similarly, agar hum material world mein baat kare to jo bade jets bante hain, aeroplanes bante hain, they can also not be run without a pilot. There also has to be a running, there has to be a controller to run that thing. So as compared to God, we are tiny and God is infinite. Man can put a satellite into orbit, right? We can do that, we are doing that. Man can create a 100-storied building. Yeah. This can be done by man. But what Krishna does, God can float millions of planets in orbit. Yeah. So when we talk about God, there are millions of planets in the orbit. And apart from that, there are millions of universes. Yeah. Bahut sare universes hain, bahut sare universes mein bahut sare planets hain, bahut sare stars hain. So compared to that, we are tiny and God is infinite. We are Jivatma, God is Paramatma. Thus, Jivatma either in conditional state or in the liberated state is always subordinate to God. So we are always in a subordinate position to God. Okay. Am I audible? I hope so. Yes, Madhuji, loud and clear. Okay, thank you, Madhuji. Now, when we are moving forward, we are talking about soul and we are also trying to understand what is soul, characteristics of soul. Everything hum samajhne ki koshish kar rahe hain, hum soul hain, uske kya characteristics hai,
बट ये सोल आती कहाँ से है ना, एक्चुअली सोल का ओरिजिन कहाँ से हुआ, हम क्यों आ गए यहाँ पर, हम कहाँ से आए, ये हम थोड़ा इस सेक्शन में समझने की कोशिश करेंगे. तो यहाँ पर कुछ हम ऐसे वर्ड्स यूज करेंगे विच माइट बी न्यू टू यू, हो सकता है वो आपको एकदम नए वर्ड्स लगे, बट हम थोड़ा सा इसको समझेंगे. द सोल ओरिजिनली बिलोंग्स टू द स्पिरिचुअल वर्ल्ड, आध्यात्मिक जगत जहाँ हम हैं उसको हम बोलते हैं भौतिक जगत जो है मटेरियल वर्ल्ड, और जहां से हम आए हैं उसको बोलते हैं स्पिरिचुअल वर्ल्ड, दैट इज आध्यात्मिक जगत. सो देयर आर इनफाइनाइट सोल्स हु आर इटर्नल सर्वेंट्स ऑफ द सुप्रीम लॉर्ड इन द स्पिरिचुअल वर्ल्ड. तो जो हम सोल्स हैं हम क्या है, इनफाइनाइट है, इट इज इनफाइनाइट इन नंबर, इट्स नॉट लिमिटेड, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्स, एंड वी ऑल आर एंगेज इन द सर्विस ऑफ लॉर्ड कृष्णा. Then what happened? Why are we here? So next, उसमें हम ये समझेंगे, why are we here? So because we were serving Krishna, and everyone has independence, finite independence, सब किसी में होती है, and due to that thing in our heart, in our mind, in our desire, that why are we always serving Krishna? Who is he? Why is he the supreme? So we got little envious. Due to that envy and the desire to enjoy independent of the Supreme Lord, we got a desire that we want to enjoy independent of him. So the soul is sent to the material world by the will of Krishna. So when we desire that we want to enjoy apart from you, we do not want to serve you. So Krishna arranges this for us. So Krishna ne ye bhagavatik jagat banaya jahan par unhone humko bheja. The soul ko yahan bheja. और इसको हम कैसे समझ सकते हैं, ये एक प्रिजन हाउस है ना, हमने कुछ वहां पर आध्यात्मिक जगत में कुछ गलती करी जिसकी वजह से हमें, जैसे हम यहाँ पर अपने मटेरियल जगत में अगर हम बात करें तो जैसे यहाँ पर कोई गलती करता है ना तो उसको कस्टडी होती है, उसको हम प्रिजन हाउस में भेजते हैं. तो सिमिलरली वहां पर हमने कुछ गलती करी जिसकी वजह से हमें यहाँ पर भेजा गया जो कि इज लाइक अ प्रिजन हाउस. बट प्रिजन हाउस किस लिए होते हैं ना, प्रिजन हाउस इज दैट फॉर अ पनिशमेंट ऑलवेज, sometimes yes punishment ke liye hota hai but not always. Prison house are created for purification na, jo main purpose hota hai prison house ka wo hota hai to correct ourselves, to correct one person so that he gets back to his normal position and he is back to in his normal life. So similarly jo hame yahan bheja gaya to hamare sath har samay hamare sath parmatma hamesha hamare sath rehte hain जो हमें गाइड करते हैं कि हमें क्या करना चाहिए सो दैट वी कैन गो बैक टू द स्पिरिचुअल वर्ल्ड. ही इज ऑलवेज देयर विद अस. और इसको हम फर्दर डिटेल में और समझेंगे भी और सेशंस में भी और भगवद्गीता में भी काफी एक्सप्लेनेशन है इस सब चीजों का. तो जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो हम कंपेयर कर सकते हैं अपने आप को दैट वी आर लाइक द लॉस्ट सन ऑफ अ मिलियनेयर फादर. दैट वाज एक मिलियनेयर फादर है और हम उनके लॉस्ट सन है. एक बच्चे ने जिद करी अपने पापा से कि नहीं, दिस इज नॉट द वे आई वॉन्ट टू लिव, आई वॉन्ट टू हैव माई लाइफ. तो पापा ने कहा ठीक है, बींग अ लविंग फादर ही सेड ओके गो. तो बच्चे ने जिद करके और वो कर लिया, चले गए बाहर. बट अगेन ऐसा होता है दैट वी हैव टू रिवाइव आवर इटर्नल रिलेशनशिप विद अ फादर हु इज गॉड टू बिकम ट्रूली हैप्पी. तो बच्चा कभी भी अकेला खुश नहीं रहेगा, उसे बाद में समझ में आएगा बट फिर अगेन उसको जो रिलेशनशिप उसका टूट गया है उसको दोबारा से रिवाइव करने के लिए उसको वर्क करना पड़ता है ना, ही हैज टू वर्क ऑन दैट. तो आगे चलते हैं इसमें हम. तो आई थिंक वी विल टॉक अबाउट हाउ वी आर हियर एंड हाउ द लॉर्ड्स एनर्जीज आर वर्किंग ऑन अस. What are the God's energies and how they work on us? So basically, जब किसी को जेल में भेजते हैं तो सबसे पहले क्या किया जाता है कि सबसे पहले उसको वहां की ड्रेस दी जाती है. तो उसी प्रकार जब हम इस भौतिक जगत में आए आध्यात्मिक जगत से तो हमें सबसे पहले जो पहली दो ड्रेसेस हैं जो ग्रॉस एलिमेंट और सटल एलिमेंट से बनी है वो हमें दी गई. हमें सबसे पहले तो ये भौतिक शरीर मिला जो हम बड़े आसानी से देख सकते हैं, और फिर उसके बाद हमें जो माइंड इंटेलिजेंस एंड फॉल्स ईगो उसकी एक सटल एलिमेंट की एक कवरिंग मिली जो कि हमें इस भौतिक जगत में बांधे रखती है, हमारी आइडेंटिफिकेशंस को डिफाइन करती है,
हमें सोल की, बेसिकली जब हम की बात कर रहे हैं मतलब सोल की, और हम कैसे इस वर्ड से अपने आप को रिलेट कर पाते हैं, कैसे अटैच हो पाते हैं, तो वो सब हमारा माइंड और इंटेलिजेंस और फॉल्स ईगो है वो कवर करता है। लेकिन अगर हम एक्चुअली में जो सोल है जिसकी हम अभी तक बात कर रहे हैं, तो उसकी अगर हम रियल आइडेंटिटी देखें तो वो सत चित और आनंद से बना है जो स्पिरिचुअल बॉडी है। सो दिस इज सुपीरियर स्पिरिचुअल एनर्जी and the inferior material energy is a gross body which we see and the mind intelligence and false ego. So this is the constitution of the god's energy of which we are made up of. So abhi humne baat ki mind ki, aur ye mind kaam kaise karta hai. So jo mind hai ye basically kya hai ki ye hamari jitne bhi desires hain, jitne bhi hamare experiences hain, it is basically a storehouse of our thoughts and the way we interact with the world, wo sab hamare minds mein capture hota jata hai, theek hai. But then there is something higher to the mind and which is the intelligence which makes us control what we desire. Not that we start working on all of our desires, but then the desires are fulfilled through the senses. So these three, you know, work in tandem with each other. ये जो mind है उसमें desires हैं, intelligence जो है वो उस mind को control करता है, और उन senses से जो है हम अपने desires को fulfill करते हैं. So mind ने desire की, इसको मैं आपको next slide पे लेके जाता हूँ, आपको अच्छे से समझ में आएगा. इसमें बहुत ब्यूटीफुली डिपिक्ट किया हुआ है कि ये जो पांच फोर्सेस हम देख रहे हैं, ये हमारी पांचों सेंसेस को रिप्रेजेंट करते हैं. और ये पांचों जो फोर्सेस हैं आप देखेंगे बड़े ही ज्यादा अनकंट्रोल्ड से लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है ये अभी कहीं पे भी हमें किसी भी दिशा में भगा के ले जा सकते हैं, कहीं पे भी हमें पथ भ्रमित कर सकते हैं. और एक्चुअली में होता भी यही है कि कोई व्यक्ति है, हम बहुत ऐसा नॉर्मल लाइफ में बहुत देखते हैं, लोगों को डायबिटीज है लेकिन उनकी जो सेंस है वो उनको पुश करती है, नहीं मीठा खा लो, तो वो अपने माइंड को बोलते हैं चलिए मीठा खाते हैं. लेकिन जो इंटेलिजेंस है वो समझाने की कोशिश करती है कि नहीं मीठा अच्छा नहीं है, अगर मीठा खाएंगे तो आप बीमार हो जाएंगे. लेकिन माइंड क्या करता है, वो फिर पुश करता है इंटेलिजेंस को. तो कई बार इंटेलिजेंस की जीत होती है और कई बार माइंड की जीत होती है. जब माइंड जीत जाता है तो सेंसेस को ग्रेटिफाई करने में लग जाता है, और जब इंटेलिजेंस जीत जाती है तो वो जैसा सोल के लिए अच्छा है वो करने लगती है. तो इसमें हम देखेंगे कि जो इंटेलिजेंस और जो सोल है वो कितना घबराई हुई स्थिति में है, क्योंकि जो सेंसेस हैं वो अनकंट्रोल्ड हैं, जो माइंड है वो उन सेंसेस के अकॉर्डिंग इधर उधर हमें भगा रहा है. कभी हम अपनी सेंसेस को ग्रेटिफाई करने के लिए एक से दूसरी, दूसरे से तीसरी चीजों के पीछे भागते रहते हैं, और हमारा पूरा जीवन इस तरह से निकल जाता है. तो पूरा हमारा जो शरीर का एक स्ट्रक्चर है जो माइंड इंटेलिजेंस एंड फॉल्स ईगो से डिपिक्ट किया हुआ है, वो कैसे वो सोल जो है वो एक निरीह प्राणी, एक एकदम क्या कहेंगे इसे कि बिल्कुल जिसका वश नहीं हो अपने ऊपर, उस तरह से बस वो एक देख रही है कि किस तरह से माइंड जो है वो हमें भगा रहा है. तो अभी हमने देखा कि हमारा जो माइंड है वो हमें पुश कर रहा है गलत दिशा में. इंटेलिजेंस जो है अगर वो प्योरिफाइड नहीं है तो इंटेलिजेंस भी माइंड के साथ हो लेती है, उसके कंट्रोल में आ जाती है. लोमस ऋषि हुए, उन्होंने कहा कि जो ये ह्यूमन लाइफ है ये प्योरिफिकेशन के लिए. लोमस ऋषि जो थे बहुत ही स्पेशल पर्सनालिटी थे, उनके शरीर पे बहुत बाल थे, बहुत बाल, और ऐसा बताया जाता है कि वो एक बाल जो था जब वो गिरता था तो उसमें कई हजारों वर्ष निकल जाते थे. और जब उनसे पूछा कि जीवन का लक्ष्य क्या है तो बोले कि लाइफ इज वेरी शॉर्ट, और इसको जल्दी से जल्दी भगवान की सेवा में लगा के अपने कॉन्शियसनेस को प्योरीफाई कर लेना चाहिए.
जो लोमस ऋषि जो कई हजारों साल लाखों साल तक जीने वाले हैं वो कह रहे हैं लाइफ इज वेरी शॉर्ट एंड इट इज स्पेशली डिजाइन फॉर प्योरिफिकेशन. सो दिस इज एक्चुअली द रियलिटी की अभी जो हम कर रहे हैं अपने जीवन में जिस तरह से अपने जीवन को बिता रहे हैं वो बहुत अच्छा आइडिया नहीं है इस तरह से जीवन को जीना. जो प्योरिफिकेशन का तरीका है उसे अपनाना चाहिए. शंकराचार्य इस बारे में बहुत सुंदर श्लोक लिखते हैं पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम इह संसारे बहु दुस्तारे कृपया पारे पाहि मुरारे. तो कहते हैं ओ मुरारे लॉर्ड कृष्णा आई एम रिपीटेडली टॉस्ड इन द वेव्स ऑफ बर्थ एंड डेथ. कि मैं जन्म मृत्यु के सागर में इधर से उधर फेंका जा रहा हूं. I am made to be born again and made to die again and again. तो जो सोल है वो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसमाइग्रेट हो रही है और जो इस ह्यूमन फॉर्म जो हमें मिली उसका कोई बेनिफिट नहीं उठा पाए. In this way, I have been occupying the wombs of millions of mothers. Please kindly shower your merciful glance upon me and deliver me from this ocean of nascence. तो इतना सिर्फ ये चार लाइनों में उन्होंने सारा सार प्रस्तुत कर दिया कि किस प्रकार हम अपना ह्यूमन बर्थ जो है उसको वेस्ट कर देते हैं और जो उसका रियल पर्पस है जो प्योरीफाई करना अपने कॉन्शियसनेस को उस पर ध्यान नहीं देते हैं. लेकिन वो भगवान से फिर भी प्रार्थना कर रहे हैं कि काइंडली शो योर मर्सीफुल ग्लांस अपॉन मी एंड डिलीवर मी फ्रॉम दिस ओशन ऑफ साइंस. 84 लाख योनियां हैं. हम सब भारत में हैं. हमने कई बार इस चीज को पढ़ा होगा सुना होगा. अब उस 84 लाख का भी अगर हम देखें ब्रेकअप तो देर आर 9 लाख एक्वेटिक्स 20 लाख काइंड ऑफ ट्रीज 11 लाख काइंड ऑफ इंसेक्ट्स एंड रेप्टाइल्स 10 लाख काइंड ऑफ बर्ड्स 30 लाख 30 लाख तरह के पशु भी हैं और 4 लाख तरह के ह्यूमन बींग्स हैं. अब कोई कहेगा कि 4 लाख तरह के ह्यूमन बींग्स का क्या मतलब हुआ. इसका मतलब यह है कि जिस प्रकार की कॉन्शियसनेस है उस तरह से डिफाइन किया गया है कि 4 लाख प्रकार के ह्यूमन बीइंग हैं. तो कुछ हैं जो कि बहुत ज्यादा एलिवेटेड कॉन्शियसनेस में हैं और वो अपने जीवन को सार्थक करने में लगे हुए हैं और बहुत सारे इस तरह से हैं जो अपने ह्यूमन बर्थ को वेस्ट कर रहे हैं. अब नंदिनी आपको आगे एक्सप्लेन करेंगी. Going forward, so here we see, हम देखते हैं कि हम यहाँ पर बताना चाह रहे हैं कि मॉडर्न एज में क्या पोजिशन है हमारा. What are we? How are we positioned in a modern age? So there is an old woman who has a cage. That is a golden cage. It's made of gold, and there is a parrot inside it. So this lady, what she does, वो क्या करती है? Every day she cleanses this golden cage. बहुत अच्छे से उसका साफ करती है. एवरीथिंग शी टेक्स केयर ऑफ दैट गोल्डन केज एवरी डे. बहुत तरीके से उसको वो देखभाल कर रहे हैं. बट उसके अंदर पैरेट बैठा है ना उसका वो ध्यान नहीं रख पा रही. शी इज नॉट गिविंग. उसको कुछ खाने को नहीं देती है. कुछ उसकी परवाह नहीं करती है. एम आई ऑडिबल हरे कृष्णा? यस प्रभु जी. इज देयर प्रॉब्लम जी? यस ऑडिबल नो वेरी लेस ऑडिबल या यस Hare Krishna. I don't know, somehow it's not working for her. Some problem. So basically the point which Nandini was trying to explain ki jaise ye lady hai inhone ek parrot to ghar pe le aaye lekin jo cage hai wo usi ko polish karne mein lagi hui hai aur parrot ko kuch bhi khane ko nahi de rahe hain. So ultimately kya hoga? Wo parrot jo hai wo suffer karega, bhookha rahega, weak hoga aur ek din mar jayega. तो उसी प्रकार हम जो है वी आर जस्ट पुटिंग ऑल आवर एफर्ट्स इन मेंटेनिंग आवर बॉडीज. हम जिसको योगा के नाम पे भी आजकल जानते हैं कि हम योग करते हैं उस योग का भी अल्टीमेटली लोग उसको इसीलिए करते हैं ताकि उनकी हेल्थ जो है वो अच्छे से रहे, उनको बॉडीली प्रॉब्लम्स ना हो. अगर आप अगर किसी भी मॉर्निंग में लोगों से जाके पूछेंगे जो योगा करते हैं तो पूछेंगे कि योगा से उन्हें क्या लाभ हुआ,
तो बोलेंगे कि बीपी ठीक रहने लग गया, थायराइड की प्रॉब्लम ठीक हो गई। तो इसी तरह से लोगों के जो भी एफर्ट्स हैं, योग का मतलब होता है भगवान से जुड़ना, लेकिन वो सारे एफर्ट्स भी उनके सिर्फ शरीर को मेंटेन करने के लिए हैं। और कोई भी आत्मा की जो जरूरत है उस पर ध्यान नहीं दे रहा है, और जब आत्मा की जरूरत पे ध्यान नहीं दिया जा रहा है तो क्या होगा, अल्टीमेटली वो सफर करेगी, वो परेशान रहेगी, फ्रस्ट्रेट रहेगी। और आत्मा परेशान रहने का मतलब क्या है कि जो हम हैं, जो हम एक्चुअली में हैं, हम परेशान रहेंगे, हम सफर करेंगे, हम फ्रस्ट्रेट रहेंगे, क्योंकि जो हमारी आत्मा की जरूरत है वो तो फुलफिल हुई नहीं। तो कैसे कोई व्यक्ति खुश रह सकता है जबकि उसको खाना नहीं दिया जा रहा है, उसकी जरूरतों को पूरा नहीं किया जा रहा है, तो हाउ कैन दैट पर्सन बी हैप्पी। सो दिस इज अ वेरी नाइसली डिपिक्टेड इन दिस पिक्चर दैट दिस लेडी इज जस्ट पॉलिशिंग द केज एंड वी आर जस्ट टेकिंग केयर ऑफ दिस बॉडी, वी आर डूइंग ऑल द एक्सरसाइजेस, ऑल द योगा, ऑल द फेशियल्स, ऑल द ब्यूटी सैलून्स ओनली फॉर टेकिंग केयर ऑफ द बॉडी, बट वी आर जस्ट इग्नोरिंग आवर सेल्फ विच इज आवर सोल। So, spiritual world and material world. Spiritual world, which is full of bliss, and material world, where, which is just actually, if you see the picture, देखेंगे कि नदी के किनारे पे कुछ पेड़ लगे हुए हैं और उसका जो प्रतिबिंब है, जो उसका reflection है, वो नदी में दिख रहा है। तो जो वो reflection दिख रहा है, जो उसकी सच्चाई नहीं है, वो ये material world है। और जो असली में जो पेड़ लगे हुए हैं, जो सुंदर सुंदर, वो सब जो है वो स्पिरिचुअल वर्ल्ड है। सो आवर मटेरियल बॉडी इज अ बैड कॉपी ऑफ आवर स्पिरिचुअल बॉडी। सो जो चीज वहां पे सुख देती है स्पिरिचुअल, उसमें वही चीज हमें दुख दे रही है मटेरियल बॉडी में। तो भगवद गीता 8.20 में बताया हुआ है कि येट देयर इज अनदर अनमैनिफेस्ट नेचर। तो भगवान अपने धाम के बारे में बता रहे हैं, विच इज इटर्नल and is transcendental to this manifested and unmanifested matter. Basically, this is called, we are only talking about the spiritual world. It is supreme and is never annihilated. When all in this world is annihilated, that part remains as it is. So, भगवान का जो धाम है, वो transcendental है और वो कभी भी annihilate नहीं होता है। वो जो स्पिरिचुअल वर्ल्ड है वो ब्लिसफुल है, इटर्नल है एंड फ्री फ्रॉम ऑल एंजाइटीज। आवर इटर्नल होम वेयर वी ऑल ओरिजिनली बिलोंग टू। जैसा हमने पहले समझा था कि जैसे कोई व्यक्ति को रेक्टिफिकेशन के लिए, करेक्शन के लिए जेल में डाल दिया जाता है, वो उसका इटर्नल होम नहीं बन जाता। ऐसा नहीं है कि वो जेल में जाके सेटल होगा। तो उसी तरह से भौतिक जगत हमारे सेटल होने के लिए नहीं है, ये यहाँ पे हमारे को करेक्शन करने के लिए कि हम भगवान की सेवा से जुड़ सकें, भगवान के धाम जाने के लिए अपने आप को प्योरीफाई कर सकें, तो उसके लिए ये भौतिक जगत है। और उस भौतिक जगत के बारे में भगवान और बताते हैं भगवद गीता के 15वें अध्याय के 6ठे श्लोक में, ना तद भास्यते सूर्यो ना शशांको न पावका यद गत्वा न निवर्तन्ते तद धाम परमं मम। That supreme abode of mine is not illumined by the sun or moon, nor by fire or electricity. Those who reach it never return to this material world. So this is the beauty ki wahan pe surya ya chandrama nahi hai, bhagwan ke sharir se nikalne wala jo prakash hai wahi usko illuminate karta hai. Ye bhautik jagat mein dukhi dukh aur jo adhyatmik jagat hai wahan pe पूरी तरह से आनंद। सो हाउ कैन वी बी हैप्पी? तो जैसे जब हमें अपने शरीर को, जब हमें हृष्ट पुष्ट रखना होता है, हेल्दी रखना होता है, तो हम अच्छी डाइट लेते हैं। तो ऐसा नहीं है कि हम अपने हाथ को, अगर हमें रखना है तो हमें हाथ को खिलाने को कुछ अलग जरूरत है, पैर को कुछ अलग है, पैर के लिए कुछ अलग फूड होगा। हम सब चीजों को अपने मुंह द्वारा खाते हैं, वो हमारे पेट में जाता है, वो पचता है, हमारी बॉडी को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। उसी तरह से जैसे पेड़ जो है, अगर उसको पेड़ की पत्तियों पे हम
पानी नहीं देते, उसकी हम जड़ में पानी देते हैं ताकि उसको हम नरिश कर सकें, उसको अच्छे से पालन पोषण हो सके। तो उसी प्रकार जब जो हम भगवान के पार्ट एंड पार्सल है, वो हम सिर्फ तभी खुश हो सकते हैं जब हम भगवान की सेवा में अच्छे से जुड़े। सो वी कैन बी हैप्पी ओनली इफ वी बिकम गॉड कॉन्शियस। तो देश बेसिकली गॉड कॉन्शियस होने का मतलब क्या है कि हम भगवान से अपने संबंध को पुनः स्थापित करें, हम उनसे प्रेम करें। और एक्चुअली में देखा भी जाए तो कोई भी व्यक्ति जो है वो बिना प्रेम संबंधों के कुछ नहीं रह सकता। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने बहुत लंबे समय तक एक रिसर्च किया, लगभग 75 ईयर्स तक वो रिसर्च चला, और उसमें उन्होंने अलग अलग जनरेशन के लोगों पर बहुत लंबे समय तक उसको रिसर्च को कंटिन्यू किया और पाया कि लोगों को खुश होने के लिए क्या चाहिए, उनकी खुशी का राज क्या हो सकता है। तो 75 साल की इस रिसर्च में उन्होंने ये कंक्लूड किया कि ना तो पैसा, ना ही बड़े बड़े घर और ना ही बड़ी पोजीशंस आदमी को खुश रख सकती हैं, बल्कि मीनिंगफुल रिलेशनशिप्स हैं। अगर कोई सेंसिबल रिलेशनशिप्स हैं, जो फुलफिलिंग रिलेशनशिप हैं, वही आदमी को खुश रख सकते हैं। और जिन लोगों के पास ऐसे रिलेशनशिप रहे लंबे समय तक, चाहे वो अपने माता पिता से, स्पाउस से, या बच्चों से, या फ्रेंड से, तो वो लोग जीवन भर खुश रहे। और जिन लोगों के पास ऐसे रिलेशनशिप नहीं थे, चाहे उनके पास कितना भी पद हो, धन हो या संपत्ति हो, वो लोग लंबे समय तक टेम्परेरी खुशी आई उन सब ऑपुलेंस से, पर वो उन्हें लंबे समय तक खुश नहीं रख पाई। लेकिन जो भौतिक जगत के जो भी रिलेशनशिप्स हैं, वो हम देखते हैं कि वो टेम्परेरी हैं। आज जो हमारे दोस्त हैं, वो 5 साल पहले हमारे दोस्त नहीं थे, या जो हमारे पुराने दोस्त हैं वो हमसे बिछुड़ गए। और ये इस भौतिक जगत का स्वभाव ही है कि जो बच्चे होते हैं वो माँ बाप से पढ़ाई करने के बाद दूर हो जाते हैं, उनके अपने अपने अलग अलग जॉब्स हो जाते हैं, और फिर उनके जो बच्चे होते हैं वो फिर अपना अलग शहरों में रहते हैं, अलग कंट्रीज में रहते हैं। तो द रिलेशनशिप्स ऑफ दिस मटेरियल वर्ल्ड आर टेम्परेरी। तो अगर ये सब टेम्परेरी है, तो हम अपने लविंग और सर्विंग प्रोपेंसिटी है उसको हम कहाँ पे लगाएं। तो जैसे हमने जाना पिछली स्लाइड्स में कि रूट में जब हम पानी देंगे तो पेड़ अच्छे से फलता फूलता है, पत्तियों को अलग पानी देना, टहनी को अलग पानी देने की आवश्यकता नहीं रहती। उसी प्रकार जब हम भगवान की सेवा से जुड़ते हैं तो फिर उसमें सब कुछ, सब संतुष्ट हो जाते हैं। कि जब भगवान संतुष्ट हैं तो सब संतुष्ट है। बताया हुआ है कलयुग में कि इस भौतिक कलयुग के लिए रेमेडी क्या है, तो बताया कि हरे नाम एव केवलम कलौ नास्तेव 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 गतिर अन्यथा। कि इस एज में जो कलयुग चल रहा है, इसमें क्या है, क्वेरल है यानी लड़ाई झगड़े हैं, और हिपोक्रेसी है यानी झूठा दिखावा है। इसमें जो डिलीवरेंस का ओनली मीडियम जो है वो क्या है, चैंटिंग द होली नेम ऑफ द लॉर्ड। There is no other way. 3 बार बोला है कि और कोई उपाय नहीं है, और कोई उपाय नहीं है, और कोई उपाय नहीं है। और क्या उपाय बताया है, चैंटिंग द होली नेम ऑफ द लॉर्ड। तो सभी समस्याओं का एक समाधान जो शास्त्रों से हमें मिलता है वो है हरे कृष्ण महामंत्र। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। और जब हमें नॉलेज हो जाती है कि हम सोल हैं, तो फिर हमारे मन के सारे डर खत्म हो जाते हैं, क्योंकि सारे डर तो शरीर से जुड़े हुए हैं। हम शरीर से जुड़े हुए रिश्ते हैं, शरीर से जुड़ा हुआ घर है, नाते हैं, धन है, संपत्ति है, पोजीशन है। पर जब आपको पता चल जाए कि आप जो अपने आप को माने बैठे थे वो आप हो ही नहीं, आप तो कुछ और हो, और वो जो है वो इटर्नल है, वो ब्लिसफुल है, वो फुल ऑफ नॉलेज है, तो सारे मन के भय चले जाते हैं और एक सेंस ऑफ अर्जेंसी आ जाती है
कि ये जो सोल है ये ट्रांसमाइग्रेट हो जाएगी नेक्स्ट बॉडी में, और अगर नेक्स्ट बॉडी ह्यूमन की नहीं मिली तो फिर हम जो पर्पस है उसको लूज कर जाएंगे। जैसे हमने लोमस ऋषि का एग्जांपल देखा था कि वो कह रहे हैं कि द पर्पस ऑफ ह्यूमन लाइफ इज प्योरिफिकेशन, अगर ह्यूमन लाइफ के पर्पस को नहीं अचीव किया तो वी लूज एवरीथिंग, और हम कंटेंटमेंट और हैप्पी हो जाते हैं हर सर्कमस्टेंस में। किसी भी प्रकार की सिचुएशन आएगी जब हमें पता है कि हम ये शरीर नहीं है, हम आत्मा है और आत्मा का स्वभाव है हमेशा ब्लिसफुल रहना, तो फिर छोटी बड़ी समस्याओं को हम बहुत आसानी से डील कर पाएंगे। एंड नो चेजिंग आफ्टर मटेरियल कंफर्ट्स, क्लैरिटी ऑफ द गोल ऑफ लाइफ विच इज गोइंग बैक टू गॉड। सो दिस इज ऑल फ्रॉम टुडे, थैंक यू सो मच टू ऑल ऑफ यू, आपने सबने इतने पेशेंटली सुना। कुछ अगर क्वेश्चन आंसर्स हैं तो वो हम ले सकते हैं, और साथ ही हमारे साथ इस ग्रेस गिराज प्रभु हैं जो कि सूत्रधार हैं इस प्रोग्राम का, सबको इतने अच्छे से गाइड कर रहे हैं, तो वो भी हमें गाइड कर सकते हैं। कुछ इसमें कुछ और एक्सप्लेन करना चाहें, कोई पॉइंट मुझसे रह गया और बताने में तो वो बता सकते हैं। गिराज प्रभु जी, ओवर टू यू। थैंक यू सो मच सिद्धमय प्रभु। प्रभु जी विल बी हियर इन अ कपल ऑफ मिनट्स। ओके, तो अभी हम क्वेश्चंस ले सकते हैं। रोनी प्रभु, इफ यू वांट वी कैन स्टार्ट विद सम क्वेश्चंस whatever had come on chat. Yes, Prabhu. I am just calling Prabhuji. Maybe if we can wait for a minute or so. Yeah, yeah, that's okay. Yes, Prabhu, the Q&A has started. You... Yes, Prabhu. Hare Krishna Prabhu. Yes Prabhu, so Prabhuji will be here in a couple of minutes, and in the meantime if you can summarize the whole seminar session, that will be wonderful. Yeah, so basically today's talk was more focused on who we are, and we tried understanding it through different ways. The contemporary ways, the way Shastras explain this, and anybody with a very simple common sense can understand that we are not this body. Hame sharir nahi hai, hum atma hai, aur bahut hi aasan hai is cheez ko samajhna. Aur saath hi saath humne ye samajhne ki koshish ki ki hamare jeevan ka kya lakshya hai और उसको हम कैसे अचीव कर सकते हैं, कैसे हमारा भगवान से क्या संबंध है, भगवान कौन है, हम कौन हैं, और इस प्रकार हम कैसे जड़ में जिस तरह से पानी दिया जाता है और पेड़ फलता फूलता है, उसी तरह से जो ह्यूमन बर्थ है दैट इज आल्सो फॉर सर्विंग द लॉर्ड एंड मेकिंग आवर लाइफ सक्सेसफुल। आप लोग अगर अपने कोई क्वेश्चंस हैं तो वो चैट में भी डाल सकते हैं। रोनी प्रभु कैन कंपाइल। ओह, गिराज प्रभु इज हियर। जय, थैंक यू प्रभु। थैंक यू फॉर द वेरी नाइस सेशन प्रभु जी। आई जस्ट हैड ऑल योर मर्सी प्रभु। Somebody came for the door, I had to rush. Yes, thank you प्रभु जी। So, do we have any questions प्रभु? Yes प्रभु, I have put a few on the chat. I have compiled all the questions, so we can go through that. Okay, one second. From where to the start, Prabhu? From the bottom, like the last two. The last one I take the first. Okay.
So Madhu, Ahuja Mataji is asking if the total number of souls in the universe remains same or keep changing. Well, the number is so high, you can understand, we can't even imagine on how many souls are there on our Earth planet. Forget the Earth, imagine how many are there in our country. Or forget the country, then see how many are there in our state, Haryana, or in our Gurugram, or in our apartment complex, you know. So if we add all the trees and the plants and the shrubs and the microorganisms and the insects and the flies, so the number of souls is in a material calculation is beyond our understanding, you know. So, and it is not limited that a particular number of souls only will come. So depending upon the yuga, souls number may change, but they remain in a very high number compared to our understanding of how things run, you know, like that. So the number of souls can change, they may not change, and it is all taken care by the material energy of the Lord. You know, it is there is no fixed rule that it should be done, there should not be more, or there should be more like this. Okay, so when next one, Gaurav Prabhu is saying, when soul changes the body, then consciousness also changes or not? Okay, so when the soul changes the body, actually it is our subtle body which is carrying everything, that man, buddhi, ahankar, it is carrying all the desires we have. It is like like a black box, you know. It is like that. So all our hamare pe jitne bhi hamare sanskar hain, jitne bhi hamare previous sanskars hain, jo desires hain, so all these are private to the Paramatma. So then based upon that, our consciousness develops and we get that kind of an environment. But it is not like a robot that everything is, you know, pre-decided. So whom we meet is pre-decided. What I do with that person is our free will. Prabhupada used to explain, if I'm going on a flight from Delhi to New York, or, you know, so then I am destined to go to New York. But what I do in the flight is my free will, like this. So all the consciousness, coming back to your question, then the consciousness doesn't change, because that is what the soul desires. And based upon that, the subtle body is already made up. So when the next body comes, then automatically the consciousness gets carried away to the next body. That's why we say, you know, somebody was a devotee in the previous life, and many such things, because the consciousness is being carried to the next life. Okay. Is heaven or hell somewhere above or here in our life? Yes, it depends what we make out of our life. So we can make our life as hell, our family, our home as hell, our country as hell. We have that free will. Usually they say it is only the humans which have this free will to create heaven and hell wherever we go. So all the nature being destroyed, it is just that hell is being made by us. All the pollution we carry is hell made by us. Yes, but that is in a lighter vein. The hell and heaven, they are higher planets. They are all higher planets. And if we do not, a soul doesn't square off the sins here, then it has to go and get a body. It's called a body which is capable of tolerating all the punishments which is given to a soul. So you get that body, like we have this body. So then the soul gets a different body and then goes through all the whatever the karma is. If it's sinful, then you have to go through that. And similarly for hell, for heaven also. So for swarg, jise bolte hai, swarg jana hai ya swarg chale gaye, you know. So that is also a heavenly planet. And one, those who have pious credits,
then they don't take birth here, then the piety carries over them to the heaven. Okay. Then Vidhi Nirula Mataji is asking, I have heard Atma lives in Atma Ram. Can you give insight? Also, when our grandmother expired, a day after, when everyone went to pick flowers, they brought Atma Ram and we took blessings and sent them. Yes, this question I have got 3-4 times in the last 2 years. So unfortunately, I have no understanding of the Atma Ram. I understand it is what we, you know, when we take a body for cremation, then they take a particular part of the bone and they say, this is Atma Ram. I have no idea. Because you see, the soul is a spiritual substance. The soul is held by the life air. The soul is held by life air. So they are spiritual substance. It's not that they have a seat, like a material seat to sit. So, but what they do during the cremation and how that Atmaram comes, I have no idea. I can check maybe for next session. I will ask somebody and get back if I get something. Okay. Then Ronnie Prabhu is saying, Pratibha Mataji is saying, as people say, our souls get a different body after death. Not people say, the Shastra says, our scriptures, they give this information. Is it when someone says that the other person is bad, the person is not, but the soul is? No, not at all. It is the consciousness, it is the material modes which is covering that soul. Soul is never bad. Soul is Sachidanand. Soul can never be bad. Today, during a class, we were hearing one of the acharyas said, everybody is a Vaishnav. So some know about it, some don't know about it. You know, so soul is never bad. Soul is Sachidanand. Soul is always pure. But because it is covered by ignorance and by man, buddhi, ahankar, and through the senses, so then it feels what the body or our senses are feeling. You know, because the consciousness is not going in, it is going out through the mind, to the senses, to the objects of the senses. And it is actually soul is never bad. Soul always remains pure. Okay, then further, the person is, because it do happens many times, soul says something else, but our mind says to do the right thing. Yes, we are not bad, but our soul is, and it's not our soul, it's someone else which is passes to us. So like I said, I, you know, what my little understanding of your question, ki aisa nahi hai ki soul kharab hai, balki hamari jo consciousness hai, wo kharab hai. Aur wo kyon kharab hai? Kyunki hum jo teen jo gun hai, tamogun, rajogun, aur satogun, inme bandhe hue hain. And they are not always like a black and white, it is like a gray. या बड़े सारे आप तीन रंग मिला दीजिए एक पैलेट के अंदर तो एक अलग अलग रंग निकल के आते हैं. सो इसी तरह से देर आर 27 कॉम्बिनेशंस विच कम आउट ऑफ दिस 3 गुनास. सो बेस्ड अपॉन दैट एंड आवर फ्री विल एंड आवर डिजायर वी डू दैट. और जो हमारे अंदर की आवाज़ है जिसे आप कह रहे हैं, सो दैट वी हैव मैनी मैनी थिंग्स इनसाइड अस. द माइंड इज देयर, द इंटेलिजेंस इज देयर ऑल्सो. काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य, दे आर ऑल्सो देयर. Paramatma ji is also there like this. But at our level, because consciousness is not pure, so we cannot understand who's speaking. Paramatma is speaking, my intelligence is speaking, or the mind is speaking, you know, like this. So for that, we have to purify our consciousness to understand, but soul always remains pure. Then Praveen Prabhu is saying, are number of souls constant throughout? I think I answered this, ki the souls, there is no limiting factor. So they can increase, they can decrease. But the number of souls in all of the material universe, they can also change and come down. But soul is never born or never dies. So it's just a question of transfer from one universe to another universe, from in one yuga to another yuga, or the final journey to the Vaikunth, from where once goes, it doesn't come back. Any number of souls are constant throughout the universe ages. How they are created by God? What is Satchit? Okay, so yes, in a
in an easy to understand manner, everything comes from God. Because Krishna says, Aham Bija Padaprita. So everything comes from God in a very simplistic manner, without going into details as a principle. And what is Sat Chit? Sat means eternal, that the soul is eternal. Chit means cognizance, which means it has all the knowledge. It doesn't have to get from outside. And the third part is Anand, that the natural state of the soul is to be always in bliss. So that is Sat Chit Anand. So that is a natural state. Like we may say the natural state of water is to be liquid, but the water can also be solid. It can also be in a gaseous state. So similarly, the natural state of a soul is to be in Satchidanand. Okay. Why we say there are two in one soul? One is good, one is bad. I didn't understand. Why we say that there are two in one soul? One is good, one is bad. But no, I don't know. I didn't hear ki Prabhuji ne bola ho ki do hai andar. Do nahi hai. Do hai ek tarah se. Kyunki ek Parmatma ji hai aur ek Atma hai. Atma aur Parmatma. Ye Vedon mein likha hai kaise ki do pakshiyon ki tarah baithe hai. Aur one bird is eating the fruit and the other bird is simply watching. So one is Ubdrishta Anumanta cha, which is Parmatma ji's role. And one is the soul who, based upon the desires, takes actions or then get entangled in the karma. So there is only one soul, not bad, not good soul or bad soul. Soul is always good. It is a consciousness when it gets covered like this. See, it is like a window, you know, a transparent glass. So it is always transparent. But if you cover it with multiple layers, so that doesn't mean the glass is bad. It just means there is external covering on the glass, like this. So, like this. Then Praveen Prabhu is saying, such beautiful is the eternal world, God's home. Then why souls come to the material world? Yes, this is always a question which many people ask, why we come here. The Bhagavad Gita explains the Ichha Dvesha Samuthena Dvanda Mohena Bharata. So it is based upon our desire and envy that soul comes here. Because see, in the Vaikunth, everybody is serving. And when a soul thinks even for a moment, why I am serving, you know, why can't I also enjoy? Then immediately arrangement is done. So the soul comes to the material world. Because there, the only enjoyer is Lord Narayan or Krishna, like this. So then, Ichha Dvesha Samuthena. So Ichha means I want to enjoy myself, and Dvesh means that we become a rebel. Okay, why Lord is enjoying, why can't I enjoy? You know, so that brings a tinge of enviousness and desire to enjoy of our own. So then the soul comes here. Then the Lord gives a chance. Okay, here it is not possible. In this world, everybody is serving here. But if you want to enjoy, then you go. And this acts more like a reform house or like a virtual world. Many ways we can see this world. It is there. So soul can see that whatever facility it may get, it can never enjoy without being engaged in the service of the Lord, which is the sadharma of each and every soul. Okay. I had put up a question, Puja Mata is saying yesterday, that can we take the word of our true guru as a word of God? As our Krishna also said, that we all need a guru, a true guru. Yes, any Pramanic guru, any guru who's coming in parampara. Padma Puran says that guru means anybody who's coming in a Vaishnav Sampradaya. So there are four Vaishnav Sampradayas, and one is Rudra Sampradaya, Kumar Sampradaya, Sri Sampradaya, and Brahma Sampradaya. So anybody who is from these four, you can say, authorized schools, any guru who's coming from these can speak on the blessings of his Guru Maharaj, like this. So guru is a very general term. Guru means teacher. Who's a teacher? Somebody teaching my son guitar is also a teacher.
Somebody who taught me in the school is also a teacher. Somebody taught me how to play Kartal is also a teacher. Somebody told me how to make a PPT is also my teacher. You know, mother, father are also teacher. So everybody is a teacher in that manner. But when we say guru, it means Sadguru. Sadguru means a bona fide guru, you know. So who's coming through parampara and who's a true representative of Krishna. So such a person's word, we can of course take. Because whose word we take? There is a three-track formula given in the Shastra, which is Guru Sadhu Shastra. So this is how we see who's guru. Because whose guru is given in Shastras? What are the symptoms? And what does Guru says? He says what is spoken in the Shastras. And what does Sadhu says? Sadhu says what Guru says and what Shastra says. So they are intertwined so that we can understand. So one must know what does Guru means, and also should know what does being a disciple means. And then, yes, Sadguru's word is that of a Shastra, and that word is that of God. Vidhi Mataji is saying, Prabhuji, I get mesmerized while reading or listening bhajans. I start crying by listening the glories of Sri Krishna as if I have some eternal body with him. There is a different pleasure, but others don't understand. They think that I'm having troubles in my life, but I can't explain them, neither want to explain them, but I can't control it in ecstasy. Is it my prarabdha? How to deal with it while living in the material world? Yes, Vidhi Mataji. So like you said, there is no need to explain anything to anybody. And basic thing is to understand what Krishna desires from us. What the Lord says is a desire, is a loving relationship. And that loving relationship is best done by taking shelter of a bona fide guru, by chanting his holy names, by associating with those who have love for him. So these three things will cultivate our devotion and our love for him. So it is better not to show anything which may be experiencing to other people who cannot appreciate. But in private with somebody senior, with the senior Mataji, you can share and then she can guide. Okay. Then Pratibha Mataji is saying, why is it some devotees are so regular from the first session? Pratibha Mataji, Praveen Prabhu, Vidhi Mataji, all of you are so, such intelligent questions. Last to last session also I said, कि जो हमने attend किया था session, ऐसा कोई भी question मेरे दिमाग में नहीं आया, अभी भी मैं हैरान होता हूँ. You are also so seekers and so intellectual. Very wonderful. So I'll read the question. Why, this is from Pratibha Soni Mataji. Why is it said that we will suffer here only if we do something bad? Sab apne paapon ka yahi bhugat ke jayenge. But on the other side, it's said, if you are suffering today, it is because of your bad deeds in your previous life. What all counts in bad deeds? Insaan se bahut galti hoti hai. Number one, no one of us is perfect. Then what's heaven or hell? Yes, these are loaded questions. So, aisa nahi hai Mataji. This is a ऐसा आज तक मैंने शास्त्रों में नहीं पढ़ा है. मैं ऐसा तो नहीं कह सकता हूँ कि आई हैव रेड ऑल द शास्त्रस, बट वट एवर वी रेड इन भगवद गीता, इन श्रीमद भागवतम, इन ब्रह्म संहिता, इन चैतन्य चरितामृत, नोबडी सेज लाइक दिस कि सब पापों का यही भुगत के जाएंगे. ऐसा कोई नहीं कहता है. जैसे आप कई बार शमशान जाते हैं और लिखा होता है गीता सार, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो होगा अच्छा होगा, आगे भी होगा. बट आप गीता में ढूंढेंगे तो ये सार कहीं नहीं मिलेगा. So these are like lokakti, you know, these are like things people write, or somebody writes and then it becomes popular. So it is like a popular saying like this. But in one sense, it is correct also, because aapko jo hamare jo bhi previous hamare jo karm hai, unka jo phal hai, hame yahi bhogna padta hai. But aisa nahi hai ki sirf yahi bhogna padta hai. Agar janwaron ki yoni mein jayenge to wahan bhi bhugatna padega. और अगर देवलोक में चले जाएंगे, देवताओं का शरीर मिल जाएगा, तो वहां भी कर्म का फल ही भोग रहे हैं, अच्छा और बुरा. सो ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहीं इसी प्लेनेट में या मनुष्य योनि में ही भुगत रहे हैं, वो तो कहीं भी भुगत रहे हैं. अगर
दानवों की योनि में जाएंगे, लोअर, यू नो, इफ यू गो फॉल इनटू लोअर प्लैनेट्स और इवन गो इनटू हायर प्लैनेट्स, व्हाट वी आर डूइंग, वी आर, हम जो अपने कर्मे हैं अच्छे या बुरे उनका फल भुगत रहे हैं, और जब वो पायस क्रेडिट खत्म हो जाते हैं फिर हम यहाँ गिर जाते हैं और पाप करते हैं, नीचे गिर जाते हैं, फिर ठीक होते हैं, फिर मनुष्य योनि में आते हैं, तो दिस साइकिल कंटिन्यूज, यू नो. सो और जैसे आपने बोला, ये बड़ी अच्छी बात है कि इंसान से बहुत गलती होती है. उस गलती क्यों होती है? क्योंकि नॉलेज नहीं है. वी आर इन इग्नोरेंस. समबडी में से आई वॉज इन ए स्मॉल विलेज और मैंने अपना काम शुरू किया, साइकिल का पंचर लगाता था, फिर बड़ी दुकान हो गई और बड़ी हो गई. मुझे तो किसी ने नहीं बताया कि कोई GST का नाम का कोई टैक्स भी भरना है. है? मेरी तो साइकिलें हर दुकान पे जा रही हैं, सब कुछ हो रहा है, मैंने बनाने भी शुरू कर दी, पर मुझे किसी ने नहीं बताया कि GST भी भरना होता है, कोई टैक्स नाम की भी चीज़ है, मुझे पता ही नहीं था. बट जो गवर्नमेंट है वो ये नहीं मानेगी, बिकॉज यू आर डूइंग समथिंग बिजनेस, यू आर सपोज टू नो इट. सिमिलरली जब इसीलिए भगवान ने शास्त्र दिए हैं उनको पढ़ने के लिए, तो जब हम भगवद्गीता पढ़ते हैं then easily we understand what is expected from us, what is good, what is not so good, what I should do, what I should not do, like this, then we will not do mistakes. Otherwise, whole material energy works like how fire works, you know, ki whether the child is innocent or somebody is very smart, if you put your finger into it, it will burn, like this. So, because of our ignorance, but जैसे हमने पुराने सेशंस में भी देखा कि वी आर नॉट सपोज टू रिमेन इन इग्नोरेंस, बिकॉज दैट इज अ डिफरेंस बिटवीन अस एंड द एनिमल्स. दे ऑल्सो हैव इंटेलेक्ट. हमने पढ़ा था सेशन में, फर्स्ट सेशन में भी था ये, कि ए कैट कैन ऑल्सो नो, ए डॉग कैन ऑल्सो नो किस घर में खाना मिलता है, कौन प्यार से बुलाते हैं, कौन प्यार से नहीं बुलाते हैं. दे हैव दैट, यू नो, वट दे डोंट हैव इज टू अंडरस्टैंड हु एम आई, फ्रॉम वेयर आई हैव कम, वाई देर इज सो मच प्रॉब्लम इन द वर्ल्ड, why people suffer, why I suffer when I am not doing good, anything bad. So all these questions, atato brahma jigyasa, when we do, then we understand, then we read, then we take shelter of a bona fide guru, and then we understand how to lead the life, and then there is no looking back. Okay. Also, does our God, this is Pooja Mataji asking, also does our God chooses that this particular soul would be blessed by a true guru? In a manner, yes. Huh? But in a manner, no. Also, because it all depends upon our desire. I want to have a guru so he can solve my material problems. I remain sick, he should do some mantra, I should never fall sick. I am not able to earn money, he should do something, I start earning money. So if I have such cheating propensity within my heart, then Mother Nature or Paramatma will arrange for a cheater guru in our life. So one has to be sincere. One should be sincere. If one is sincere, then Lord will arrange a true guru, Sadguru in our life. But if I have cheating mentality in my heart, then that is my desire, then that would be fulfilled. Then Praveen Prabhu is saying, that means ignorance in the presence of the God's presence too? No. In God's presence, there is no ignorance. So it is given in the Shastras, the Lord is like Surya. So only when we turn away from Surya, then only we get into shadow. Because darkness itself has no meaning. There is nothing called darkness. Absence of light is called darkness. On its own, darkness has nothing. So, you know, when we... read about God, when we take His names, when we come and associate with those people who know God, at least better than me, then that ignorance is gradually gone. And Paramatma also, he facilitates that. And Pooja Mata is saying, also we have read in our scriptures that only a guru can lead us to our intimate friend, our God or our Krishna, Sadguru, yes, who takes us to spiritual path? Yes, we cannot approach God directly. We cannot even approach the local MLA or the Chief Minister or the Prime Minister or the President of India. Then how can we see that we can approach God directly? But God can approach us. And the unique thing is that He's sitting as Paramatma in our heart.
And if we are sincere, we pray to him, then the same Paramatma turns as Chaitya Guru and he manifests himself as a bona fide Guru in our life. And he will guide us how to get closer and closer to God. Then Garima Mataji is saying, Hare Krishna Prabhuji, maybe my question is wrong, but I have to know that is there Pretatma exist? Oh, you mean the Bhuta Pret? Yes, Mataji, they exist. And there is, don't worry, there is never a wrong question. Could be wrong answer, but questions are never wrong because that is inquisitiveness. And Prabhupada said, asking questions is a sign of intelligence. So yes, Pretatma exists, which means somebody does suicide, then the gross body is gone, but the subtle body remains and there is a lot of time. So all those things, they exist. They are there. Okay. Hira Josh Mataji is saying, we pray for the departed souls and seek blessings from them. After rebirth, how this happen is this connection continues. Well, there is a planet called Pitralok, and those ancestors who go to this Pitralok, we do the Shraddha ceremony. So then we offer, one is supposed to offer Vishnu Prasadam and then feed a Brahman. And this Brahman, because if he's a Vaishnav, then he's a representative of God. Then you feed him. And then it is said that all the piety, it goes to them. Basically, the Shraddha is done because if they are in a yoni which is not conducive for a soul, then they will get piety and they will get a human birth or somewhere where they can continue their journey better. It is for those like this. But it is basically the spiritual personalities, you know, who, for example, a bona fide spiritual master or when Lord himself comes, or the Lord's eternal associates, they are the spiritual personalities. So we should seek their blessings from them. But we should respect our ancestors, respect our, like we respect, you know, our parents, grandparents. And but the connection is gone, like you very well said, connection is gone for most once the soul leaves the body, because we didn't know who the soul was like this. So better to pray to Bhagavan, and he will facilitate everything. Thank you. Puja Mata is saying, thank you so much. I have some more beautiful questions. Yeah, sure. But I think because of time, I should keep them for next time. Do we have more time? I think I have taken too much time, Mataji. I'm sorry. Yes, we can take the questions in the next sessions, or we can take the question in the next sessions. Any questions which I have not been able to take up, I'm very sorry. And we will take the questions in our next session on next Saturday. You can also send us WhatsApp. You can see who are the admins. In the admin, you will see Ronnie Prabhu. So you can send him the question if you want. Don't want to wait till next Saturday. You can send him a private message and then he will pass it on to me and I will reply to you. No problem. So thank you so much. One devotee has raised hands. 1 second. No. Okay. So thank you so very much for participating in our session today, fourth session. And now our quiz host will come and the quiz will start. So the seminar, we will, this part of the seminar will end. So I will take your leave. And now quiz host, I think Rameshwar Gaurang Prabhu and Meenakshi Mataji, they are the host today. So they will play the quiz. So thank you so very much. Hare Krishna. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna. Thank you so much, Prabhuji, for answering the questions. And thank you everyone for asking those inquisitive questions. हम आप सबका स्वागत करते हैं अपने नेक्स्ट चरण में, जिसमें हम क्विज करेंगे, जिसका आप सब लोग बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं. आई एम जस्ट पोस्टिंग द लिंक नाउ. चैट ग्रुप में लिंक आ गया होगा आप सबके पास. इस पे प्लीज कृपया करके क्लिक करें एंड लेट्स ज्वाइन द क्विज. वी आर वेटिंग फॉर यू टू प्ले द क्विज. इसमें हमें एक हमारा सेशन क्या रिकैप हो जाता है, और दूसरा हमारे जो थोड़े से दिमाग है वो भी थोड़ा भागना शुरू कर देता है.
quizzes are good. So let us see how many people are joining. Let me start sharing my screen. Okay, very nice. I am seeing that already a lot of enthusiastic. बहुत ही उत्साह के साथ बहुत सारे जो है भक्तों ने इसको ज्वाइन किया है. आई एम जस्ट गोइंग टू शेयर माई स्क्रीन. आप लोग स्क्रीन देख पा रहे होंगे. 10 जो है पार्टिसिपेंट्स उन्होंने ज्वाइन कर लिया है. 11th has also come. Yes, in the meeting we have how many? 28 and 26 participants are there in the meeting. और हमारे पास क्विज में जो है वो 15 ने भाग ले लिया है और अभी और आते जा रहे हैं. We'll wait for a couple of more minutes before we start the quiz. I can see there are still 9 more participants who are yet to join. Oh, 8 होंगे. एक तो उसमें से मैं ही हूँ. I'm so sorry, so foolish. मैं अपने आप को भी काउंट कर लेता हूँ. Yes, we are 18. Yes, we are just left with 7 more participants to join the quiz. जल्दी से बटन बताएं. अपनी फास्टेस्ट फिंगर्स फर्स्ट खेलने के लिए तैयार हैं. हरे कृष्णा. वी आर 18 राइट नाउ. हम केवल 30 सेकंड और वेट करेंगे. कृपया करके जल्दी से लिंक को क्लिक करें. यदि किसी ने क्लिक मिस लिंक कर दिया है, लिंक को मिस कर दिया है, तो अगर आप चाहते हैं तो हम उसको दोबारा भी पोस्ट कर सकते हैं. लेट मी सेंड दैट मैसेज वन मोर टाइम. ये मैंने दोबारा से लिंक पेस्ट किया है. जो पहले जांच क्विज में पार्टिसिपेट कर चुके हैं वो उनको क्लिक करने की दोबारा जरूरत नहीं है, लेकिन जो अगर वो मिस कर गए हैं उनके लिए दोबारा से लिंक डाला गया है. ये आपके लिए लास्ट अपॉर्चुनिटी है इस क्विज को खेलने के लिए. एंड वी विल स्टार्ट इन 5 4 3 2. मैंने जल्दी बोल दिया है. ये अब आ गया आपके 5 4 3 2 1. Let's begin. स्कोरबोर्ड बहुत ही तेजी से जुड़ते हुए और अभी तक जैसा कि हम देख पा रहे हैं कुछ कुछ जगह कुछ गलत आंसर्स हुए, लेकिन कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है. आप सही आंसर देते हुए अभी भी आप आगे कोप अप कर सकते हैं. पहले 3 पोजीशन पे अभी प्रणव जी और नीतू जी के बीच में जद्दोजहद चलते हुए. एंड ऑल ऑफ अ सडन प्रवीण जी ने एकदम से ही 10 नंबर से सीधा 6 नंबर पे आ गए हैं. टॉप 3 पोजीशंस आर स्टिल बीइंग हेल्ड बाय निधि, प्रणव एंड नीतू जी. और ये प्रवीण जी ने फिर से एक और लंबी छलांग लगा के वो 3 नंबर पे आए और फिर चौथे पड़ाव पर आ गए हैं. विधि जी चौथे पड़ाव पे आते हुए, प्रणव जी अभी भी टॉप करते हुए, प्रवीण जी पूरी कोशिश में लगे हुए हैं 3 और 4 नंबर में. बीच में अभी भी जो है गुड कॉम्पिटिशन चलता हुआ के साथ हम देख रहे हैं. हमारी जो एक्यूरेसी परसेंटेज है वो भी अच्छे से बढ़ती हुई, 72% का एक्यूरेसी. प्रणव जी का एक क्वेश्चन गलत हुआ और वो अब लेकिन अभी भी पहले पड़ाव पे ही हैं. ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है निधि जी के लिए और जैनसन जी के लिए कि वो आगे बढ़ सके, और निधि जी ने उसका पूरा फायदा उठाया और वो पहले पड़ाव पे आ गए हैं. मुकुल जी छठे पड़ाव से सीधा चौथे पड़ाव की ओर बहुत ही बेहतरीन तरीके से. हम देख रहे हैं कुछ 17-18 नंबर पे भी हैं. रश्मि जी, मधु जी, हीरा जी, कोशिश करिए. यस, हीरा जी ने बहुत ही अच्छे से छलांग मारी और 17 नंबर से सीधा 14 नंबर पे आ गए हैं. और ये निधि जी पहले पड़ाव पे, प्रणव जी दूसरे पड़ाव पे, विधि जी बढ़ते हुए तीसरे पड़ाव पे आ गए हैं. प्रवीण जी पूरी पूरी कोशिश करते हुए 4, 5 और 6 नंबर में वो अपना पूरा कोशिश कर रहे हैं बहुत ही अच्छे से. वेरी नाइस.
प्रवीण जी ने तीसरे नंबर के पड़ाव पे आ गए हैं, बहुत ही अच्छे से खेल रहे हैं। इसी के साथ हम देख रहे हैं जो आखिरी में है, सुगंधा जी, रश्मि जी एंड मधु जी, प्लीज बकअप, आप अटक गए हैं, आप कोई आंसर नहीं कर रहे हैं, कोशिश करिए, अभी भी बहुत जगह है, पूरा चांसेस है कि आप नंबर वन तक आ सकते हैं। प्रवीण जी ने फिर से तीसरे नंबर पे आ गए। प्रणव जी दूसरे नंबर पे, कुछ क्वेश्चंस के आंसर गलत कर रहे हैं, प्रणव जी ध्यान दीजिए। ओ प्रणव जी ने सारे आंसर्स कर दिए हैं और मुझे लग रहा है कि वो जगह अवश्य कोई और ले लेगा। और इसी तरह वो दूसरा पड़ाव विधि जी ने ले लिया है। निधि जी 13 ऑलमोस्ट क्लोजर पे है और प्रवीण जी ने फिर से दूसरा पड़ाव, वेरी नाइस। मुकुल जी इज फाइटिंग बैक। Jansen is now on position 2. Very nicely done. आपके पास अभी भी चांस है Jansen जी, आप पहला पोजिशन ले सकते हैं। निधि जी जल्दी से आंसर करिए, आपका समय बीत रहा है। और ये निधि जी का एक गलत जवाब हो गया है जिसकी वजह से पहली पोजिशन जो है खतरे में है। Jansen जी ने मौका ले सकते थे, उसका पूरा फायदा उठा सकते थे, लेकिन एक गलत आंसर। प्रवीण जी फिर से सेकंड नंबर पे, बहुत ही बढ़िया, पांचवें नंबर से सीधा दूसरे नंबर के ऊपर छलांग लगाई है। और जो मुझे लग रहा है कंपटीशन इज बिटवीन प्रवीण एंड Jansen जी, वन ऑफ देम कैन इजीली टेक दैट पोजीशन ऑफ नंबर वन। और ये दूसरे पोजीशन पे आ गए हैं। आई थिंक हमारे पहले तीन जो है वो लॉक हो चुके हैं, चार पोजिशन। फर्स्ट नंबर पे है निधि जी, सेकेंड पे प्रवीण, थर्ड पे मुकुल जी, फोर्थ पे जबुटिका Jansen एंड विधि जी, जो कि पहले एक नंबर पे चल रहे थे, दो और तीन नंबर पे थे, अब वो पांचवें नंबर पे हैं। विधि जी आपके पास अभी भी दो सवाल हैं, आप उसको बढ़ा के सेकेंड एंड थर्ड पोजीशन आप ले सकते हैं। प्ले योर फास्टेस्ट फिंगर, यस वेरी राइटली सेड। और विधि जी ने एकदम से सेकेंड नंबर पे आ गए हैं। द लास्ट क्वेश्चन विधि जी हैज टू आंसर करेक्टली एंड शी कैन टेक अप द फर्स्ट पोजीशन ऑल्सो। बहुत ही उत्तम खेल, जैसे चेस में होता है लास्ट में अपने जो है आपने अपने अस्त्र को चालों को छुपा के रखा और उससे चल के विधि जी ने फर्स्ट पोजीशन ले ली है, वंडरफुली डन। मनीषा जी ऑन सिक्स्थ पोजीशन, वन राइट आंसर एंड आप सेकंड या थर्ड पोजीशन पर आ सकते हैं। हमारा एक्यूरेसी रेट 86%। थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग द क्लास सो केयरफुली, बहुत अच्छे से आप लोगों ने सुना है, इसीलिए हमारे एक्यूरेसी परसेंटेज बहुत ही अच्छा है। थैंक यू सो मच। और इस समय जैसा कि हम देख पा रहे हैं मैक्सिमम जो है पार्टिसिपेंट्स उन्होंने क्विज को कंप्लीट कर लिया है। विल जस्ट वेट फॉर वन मिनट टू गिव अपॉर्चुनिटी टू अदर्स। यस अश्मी जी ने अपना खेल बढ़ाया है आगे, थैंक यू सो मच। और इट इज 7:00, we will end in 2 minutes now, sorry 1 minute, we will end in 1 minute kyunki hamara jo khel hai wo bahut hi tezi se badhta hua aur accuracy percent ab badhke 86% ho chuka hai। questions mein bhi dekhte hain ki kaise rahe hain hamare questions, maximum jo hai wo bahut hi jaldi se ek question jo ki keval 7 second mein answer, 4 second mein answer kara gaya hai aur uska accuracy rate jo hai bahut hi acha hai, बहुत ही अच्छा खेलते हुए। और लीडर्स बोर्ड पे अगर हम देखते हैं then we see our accuracy percentage is 88, 86 and thus we now take it to the end. It is 7:01. I'll just stop the quiz now. Thank you so much for everyone for participating. और हम इसको एंड करते हैं और हमारी जो फर्स्ट थ्री पोजीशंस हैं विधि जी, निधि जी एंड प्रवीण जी, कांग्रेचुलेशंस फॉर प्लेइंग एंड लिसनिंग टू द क्लास सो अटेंटिवली, थैंक यू सो मच। एंड वी आर एंडिंग द दिस नाउ। और हमारी जो है फर्स्ट थ्री पोजीशंस पे वी हैव विधि जी, निधि जी एंड प्रवीण जी, मेनी मेनी कांग्रेचुलेशंस। और हम सभी का धन्यवाद करते हैं आज के क्विज में और आज के सत्र में आने का। We thank everyone and thus we end our program for the day. हम आशा करते हैं आपको आज के सत्र में आपको काफी जानकारी मिली होगी और अगले सत्र के लिए अगले वीक हम फिर से वापस आएंगे। हरे कृष्णा।